أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أعوذ بالله السميع العليم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم من حمزه ونفقه ونفسه. قال سبحانه وتعالى ورتل القرآن ترتيلا. اللہ رب العالمین حکم الحاکمین کی تعریف، جو ساری کائنات کا خالق و مالک ہے، رحمتیں اور برکتیں ہوں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر، جنہیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بشیر و نذیر بنا کر مبعوث فرمایا. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے تمام انسانوں کی ہدایت کے لیے ہر دور میں اپنے خاص بندوں کو مبعوث فرمایا، جن کو انبیاء اور رسول کہا جاتا ہے، اور ان کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے دلائل عطا فرمائے، معجزات عطا فرمائے، کتابیں عطا فرمائی، تاکہ ان کو دیکھ کر اس دور کے لوگ انبیاء اور رسول پر ایمان لائیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آسمان سے مختلف کتابیں نازل فرمائی، اور آخری کتاب جو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ تعالیٰ نے نازل فرمائی، ہم سب جانتے ہیں وہ قرآن مجید ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے پورے قرآن کو ایک ساتھ لوح محفوظ سے آسمان دنیا کی طرف ایک رات میں، جس کا نام لیلۃ القدر ہے، نازل فرما دیا. اِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ وَمَا أَدْرَاكَ مَا لَيْلَةُ الْقَدْرِ لَيْلَةُ الْقَدْرِ خَيْرٌ مِّنْ أَلْفِ شَهْرٍ. پورے قرآن کو اللہ تعالیٰ نے ایک ساتھ لوح محفوظ سے آسمان و دنیا پر اتار دیا، اور پھر 23 سال کی لمبی مدت میں تھوڑا تھوڑا قرآن محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب اظہر پر نازل اترا. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس وقت جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم وحی کے نزول کے وقت، جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی زبان مبارک کو حرکت دیتے تھے، جلدی جلدی اس کو پڑھنے کی کوشش کرتے تھے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس کی تحفیظ کی ضمانت لی. اللہ نے فرمایا لا تحرک بھی لسانک لتعجل بھی ان علینا جمعہ و قرآنہ فإذا قرأناہ فاتبع قرآن ثم ان علینا بیان. آپ جب قرآن نازل ہو تو اس کو حفظ کرنے یا اس کو اپنے اندر سمونے کے سلسلے میں جلدی نہ کریں، آپ اپنی زبان کو حرکت نہ دیں کہ آپ کو وہ یاد ہو جائے. اس کا یاد کرانا، اس کا بیان کرانا، اس کا حفظ کرانا، یہ سب ہمارا ذمہ. لا تحرک بھی لسانک لتعجل بھی ان علینا جمعہ قرآن، اس کا جمع کرنا ہمارے ذمے، آپ کے سینے میں محفوظ کر دینا ہمارے ذمہ. اور اللہ تعالیٰ نے ضمانت لیتے ہوئے فرمایا کہ ایسا آپ کو پڑھائیں گے، سنقریو کا فلا تنسا، ایسا آپ کو پڑھائیں گے کہ آپ بھول نہیں پائیں گے. سنقریو کا فلا تنسا، ہاں مگر جو اللہ بلانا چاہے، الا ماشاءاللہ، جو اللہ بلانا چاہے اللہ آپ کو بلا دے، مگر نہ ایسے اللہ تعالیٰ آپ کو یاد کرائے گا کہ آپ کبھی اس کو بھول نہیں پائیں گے. بہت ساری باتیں ہیں قرآن کے سلسلے میں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن کو تھوڑا تھوڑا نازل کیا، ایک ساتھ نازل نہیں کیا، اور قرآن کو ٹھہر ٹھہر کر پڑھنا اللہ تعالیٰ نے اس کا حکم دیا. اللہ تعالیٰ نے فرمایا ورتل القرآن ترتیلا، قرآن کو ترتیل کے ساتھ آپ پڑھیے، ٹھہر ٹھہر کر پڑھیے. اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تلاوت آپ دیکھیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب تلاوت فرماتے تھے تو ہر آیت پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم ٹھہرا کرتے،
اللہ تعالیٰ کا حکم ہے آپ ٹھہر ٹھہر کر قرآن کو پڑھیے. آپ اتنا آرام سے قرآن کو پڑھتے تھے کہ چھوٹی چھوٹی صورتیں بھی بڑی معلوم ہوتی. اور صحابیات بیان کرتی ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تلاوت کہ آپ الحمدللہ رب العالمین پڑھ کر ٹھہر جاتے تھے، الرحمن الرحیم پڑھ کر آپ ٹھہر جاتے تھے، مالک یوم الدین پڑھ کر آپ رک جاتے تھے. اور جو جہاں مدات ہیں، جہاں پر کھینچنا ہے، مد ہے جہاں پر، وہاں پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کھینچ کر پڑھتے تھے. جیسے الحمدللہ رب العالمین کے آخر میں میم کے بعد یا ہے اور آخر میں نون ہے، وہاں پر جو یا ہے وہ حروف مد ہے، وہ مد اصلی ہے، تو اس کو کھینچ کر پڑھا جائے گا. آپ ابھی سیکھیں گے انشاءاللہ آگے جو باتیں ہمارے سامنے آئیں گی. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ معمول تھا، الحمدللہ رب العالمین آپ کھینچ کر پڑھتے، یعنی ایسے ہی نہیں قرآن جیسے آج ہمارے ہاں پڑھا جاتا ہے. آج ہمارے ہاں جو قرآن پڑھا جاتا ہے، بوجھ اتارا جاتا ہے، ایک سمجھ لیجئے فارمیلٹی پوری کی جاتی ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تلاوت ایسی نہیں. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کو قرآن پڑھنا سکھایا، بلکہ ایسے لوگوں کو جو قرآن سیکھتے اور سکھاتے ہیں ان کو سب سے بہترین لوگ آپ نے فرمایا، خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، تم میں سب سے بہترین لوگ وہ ہیں جو قرآن کو سیکھتے اور سکھاتے ہیں. کسی اور گروپ کو، کچھ اور کام کرنے والوں کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خیر والا نہیں بتایا. خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، جو قرآن کو سیکھتے ہیں سکھاتے ہیں وہ سب سے بہترین لوگ. اور اللہ سبحانہ وتعالی نے اپنے کلام کے اندر فرمایا کہ جو لوگ قرآن کو ویسے پڑھتے ہیں جیسے پڑھنے کا حق ہے، تلاوت ویسے کرتے ہیں جیسے تلاوت کرنے کا حق ہے، حقیقی معنوں میں یہی لوگ ہیں جو کتاب پر ایمان رکھنے والے. اللہ نے فرمایا الذین آتیناہم الکتاب یتلونہ حق تلاوتہ اولئک یؤمنون بہ، وہ لوگ جن کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کتاب عطا فرمائی، جن لوگوں کو اللہ نے کتاب کا علم عطا فرمایا اور وہ اس کو پورے حق کے ساتھ تلاوت کرتے ہیں، جیسے قرآن کو پڑھنا ہے ویسے پڑھتے ہیں، اولئک یؤمنون بہ، یہی وہ لوگ ہیں جو پورے مومن ہیں، قرآن پر ایمان رکھنے والے ہیں. یعنی قرآن کو ویسے پڑھنا ہے جیسے نازل ہوا ہے، ویسے نہیں پڑھنا ہے جیسے لوگ پڑھتے ہیں، ویسے نہیں پڑھنا جیسے ایک کچے پکے استاد نے سکھا دیا ہے، بلکہ قرآن کو ویسے پڑھنا ہے جیسے نازل ہوا ہے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے کئی صحابہ ایسے تھے جو ایکسپرٹ تھے قرآن کے، خاص طور سے عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ کا نام آتا ہے کہ عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ کے بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر قرآن کسی کو ویسے سیکھنا ہے جیسے نازل ہوا ہے تو عبداللہ ابن مسعود سے سیکھے، ابن ام عبد سے سیکھے، ویسا قرآن جیسے نازل ہوا ہے، تازہ تازہ جیسے اترا ہے ویسے سیکھنا ہے تو ابن ام عبد کا طرز تلاوت اختیار کریں. اور کئی صحابہ ہیں، ابی ابن کعب ہیں، تمیم الداری ہیں، ابو موسیٰ اشعری ہیں، اور کئی صحابہ ہیں کہ جن کا قرآن کا پڑھنا، ان کی تلاوت مشہور تھی. آپ کو معلوم ہے عمر رضی اللہ عنہ نے دو صحابہ کو ترابی کی جماعت کے لیے منتخب کیا تھا، ان میں ایک ابی ہیں، ابی ابن کعب، جن کو اللہ کے نبی نے کہا تھا کہ ابی مجھ کو اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ میں تم سے قرآن سنوں. بتائیے کتنی بڑی شرف کی بات، ابی اللہ تعالیٰ نے مجھ سے کہا ہے کہ میں تم سے سورۃ البینہ سنوں. تو ابی رضی اللہ عنہ جذباتی ہو گئے اور روتے ہوئے سوال کیا کہ کیا اللہ نے میرا نام لے کر آپ سے کہا ہے؟ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ ہاں، تمہارا نام لے کر اللہ نے کہا ہے کہ میں تم سے سورۃ البینہ سنوں. کیسے وہ قرآن کے پڑھنے والے تھے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ حکم دے رہا ہے اور نام لے کر حکم دے رہا ہے کہ آپ ان سے قرآن سنیں. ابن مسعود نے ایک دن قرآن سنایا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ مجھ کو قرآن سناؤ. اللہ کے رسول، آپ تو خود قرآن آپ پر نازل ہوا ہے، حامل قرآن آپ ہیں، میں آپ کو قرآن سناؤں؟ آپ نے فرمایا کہ ہاں. سورۃ النساء ابن مسعود نے شروع کر دی اور ایسا انداز تھا پڑھنے کا
کہ جب پہنچے فَقَيْفَ اِذَا جِئْنَا مِنْ كُلِّ اُمَّتٍ بِشَهِيد وَجِئْنَا بِكَ عَلَىٰ هَؤُلَاءِ شَهِيدًا, تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رو رہے ہیں, آپ کی آنکھوں سے آنسو جاری ہیں, اور آپ کہتے ہیں عبداللہ بس کرو بس کرو, رک جاؤ. ایسا قرآن صحابہ پڑھتے تھے. صحابہ کا قرآن پڑھنا آسمان سے فرشتوں کا نزول. ایک صحابی رات میں قرآن پڑھ رہے ہیں, ایک سائبان کی طرح کوئی چیز نازل ہو رہی ہے, نور اتر رہا ہے گویا, اور اس سائبان کے قریب آنے کی وجہ سے ان کی جو گھوڑی ہے وہ اچھل رہی ہے, اور وہیں پر ان کا قریب میں بچہ لیٹا ہوا ہے, احساس ہو رہا ہے کہ کہیں گھوڑی کا پیر بچے کو نہ لگ جائے, تلاوت روک دیتے ہیں. جیسے تلاوت روکتے ہیں وہ سائبان اوپر چلا جاتا ہے, پھر تلاوت کرتے ہیں تو پھر نیچے آنے لگتا ہے. صبح اللہ کے نبی سے پوچھتے ہیں کہ اللہ کے رسول یہ سب معاملہ ہو رہا تھا, آپ نے فرمایا وہ فرشتے تھے جو نازل ہو رہے تھے, اگر تم تلاوت کرتے رہتے تو فرشتے تمہارے قریب آ جاتے, فرشتے زمین پر آ جاتے. کیا انداز ہوگا. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کا قرآن کفار سنتے تھے, آس پاس میں جہاں وہ رہتے تھے کفار سنتے تھے, کفار کی عورتیں سنتی تھیں, سارے کے سارے جمع ہو جاتے تھے, ایک جمع غفیر اور ایک ہجوم لگ جاتا تھا ابو بکر رضی اللہ عنہ کی تلاوت کو سننے کے لیے. کاش کہ ہم بھی ویسے ہی قرآن سے دل لگائیں جیسے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ دل لگاتے تھے, اور مسجد نبوی میں باقاعدہ تلاوت کی آواز آتی رہتی تھی, کبھی کبھی آواز اتنی بڑھ جاتی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو کہنا پڑتا کہ آواز تھوڑی سی دھیمی کر دو. صحابہ کو قرآن سے بڑا شغف تھا, اور آپ دیکھیں یہی وہ کوشش تھی صحابہ کی کہ مختلف چیزوں پر قرآن لکھا ہوا تھا بکھرا ہوا تھا, حفاظ شہید ہو رہے ہیں, ایک ایک ساتھ دسیوں دسیوں حفاظ کو شہید کیا جا رہا ہے, جن کے سینوں میں قرآن محفوظ ہے یہ شہید کیے جا رہے ہیں, ایسا نہ ہو کہ نقصان ہو جائے. صحابہ کرام کبار صحابہ جمع ہوتے ہیں کہ قرآن جو پتوں پر ہے یعنی چھالوں پر لکھا ہوا ہے, چمڑوں پر لکھا ہوا ہے, ہڈیوں پر لکھا ہوا ہے, سارے کو جمع کیا جائے اور ایک نسخہ مرتب کیا جائے قرآن کا. آج کتنا بڑا انعام ہے اللہ کا, بے شمار نسخے آپ کی چھوٹی سی مسجد میں قرآن کے رکھے ہوئے ہیں, کئی نسخے یہاں پر رکھے ہوئے ہیں. آج ہر بندہ جو ہے اپنے موبائل کے اندر قرآن کو لوڈ کر کے پڑھ سکتا ہے, وہ چھالوں پر قرآن, وہ چمڑوں پر قرآن, وہ ہڈیوں پر قرآن. چند صحابہ کو مختص کیا گیا, ان میں سے زید بن ثابت ہیں, اور زید بن ثابت کہتے ہیں کہ ایک پہاڑ کو اٹھا کر دوسری جگہ رکھنا میرے لیے اتنا مشکل نہیں تھا جتنا قرآن کو جمع کرنا میرے لیے مشکل تھا. لیکن صحابہ کرام رضی اللہ عنہ کی محنت اور قرآن آج ہمارے پاس محفوظ شکل کے اندر, کیوں؟ اس لیے کہ خود اللہ نے اس کی حفاظت کا ذمہ لیا. دوسری کتابیں جو نازل ہوئیں ان کی حفاظت کا ذمہ امتوں کا تھا, لیکن اس کتاب کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ, ہم نے اس کے ذکر کو نازل کیا ہے اور ہم ہی اس کے محافظ ہیں, ہم ہی اس کی حفاظت کریں گے. آج تک کوئی مائی کا لال پیدا نہیں ہوا جو قرآن کے اندر کچھ کمی کر سکے, کچھ زیادتی کر سکے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا باطل کسی طرف سے بھی اس کتاب کے اندر داخل نہیں ہو سکتا. تو میرے بھائیو مختصر یہ کہ یہ کتاب, اس کو پڑھنا اور اس کے پڑھنے اس کا پڑھنا سیکھنا, ہاں آج اردو کے کچھ الفاظ جو ہے لوگ غلط بولتے ہیں تو جو جاننے والے ہوتے ہیں وہ ہنسنے لگتے ہیں. ایک لفظ ہے تذبذب, میں فیصلہ نہیں کر پا رہا تھا میں کیا کروں, میں تذبذب میں تھا, پریشانی میں تھا. اب اس کو کوئی تذبذب پڑھ دیتا ہے تو لوگ ہنسنے لگتے ہیں. چھوٹی کتاب ہوتی ہے اس کو کہتے ہیں کتابچہ, اور اس کو لکھا ایسا جاتا ہے کہ کتا اور بچہ پڑھا جا سکے, کتا بچہ. تو اگر کتابچہ کو کتا بچہ کوئی پڑھتا ہے تو لوگ ہنسنے لگتے ہیں. عربی زبان چونکہ ہماری زبان نہیں ہے اس لیے ہم قرآن کو کچھ بھی پڑھتے ہیں ہمارے اوپر کوئی ہنسنے والا نہیں ہوتا ہے, اور یہ بھی نہیں ہوتا ہے کہ ہم کسی کو پڑھ کر سنائیں, کسی کو اپنا استاد سمجھیں یا کسی کو اپنا بڑا سمجھیں کہ بھائی ہم جو پڑھ رہے ہیں یا ہم کو جیسے پڑھنا آتا ہے آپ ذرا سنیے ہماری اصلاح کیجئے. تو بہت ضروری ہے
किताब अल्लाह तबारक व तआला ने जैसे नाजिल की है वैसे पढ़ना, जैसे लोग पढ़ते हैं, जैसे मुझको आता है, जैसे मेरे अब्बा दादा ने सिखाया है, जैसे कच्चे पक्के लोगों से मैंने सीखा है, ऐसे पढ़ता हूँ तो किताब का हम हक नहीं अदा कर। इसलिए इसका जो इल्म सीखा जाता है, कुरान मजीद का जो इल्म सीखा जाता है, कुरान मजीद को सही तरीके से पढ़ना, उसको तजवीद कहते हैं। तजवीद का माना होता है तहसीन, हुस्न पैदा करना, कुरान को अच्छे अंदाज में पढ़ना, या जैसे कुरान का हक है वैसे पढ़ना। तजवीद, तजवीद का माना है तहसीन, कुरान मजीद की तिलावत करने में आवाज़ को खूबसूरत बनाना। और इसके सिलसिले में सबसे पहली चीज़ जो ज़रूरी है, ये मैं नहीं आपको सिखाऊंगा, ये आपको सीखना है खुद ही, इसलिए कि आपकी उम्र ऐसी नहीं है कि बच्चों की तरह मैं आपको रटाऊं। सबसे पहली चीज़ इसमें जो ज़रूरी है वो मखारज, मखारज का सीखना है। मखरज हुरूफ जहाँ से अदा होते हैं, हुरूफ जहाँ से अदा होते हैं वो हुरूफ के निकलने की जो जगह है उसको मखरज कहते हैं। हुरूफ के निकलने की जो जगह है उसको मखरज कहते हैं। और ये पूरा नक्शा आपको मिल जाएगा किताबों के अंदर कि कौन सा हुरूफ कहाँ से निकलता है, बा कहाँ से निकलता है, ता कहाँ से निकलता है, जीम कहाँ से निकलता है, ये सारे हुरूफ कहाँ से निकलते हैं, सबसे पहले आपको ये सीखना ज़रूरी है। इसलिए कि ता, अलिफ बा ता और ता, जिसको हम लोग तोए जोए पढ़ते हैं, अभी बताऊंगा मैं आपको, ता को अगर आपने ता पढ़ दिया तो माना बदल जाएगा। हा को हाय जो है, हाय हा, उसको अगर आपने हा पढ़ दिया तो माना बदल जाएगा। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन को आपने अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन पढ़ दिया तो माना बदल जाएगा। आप देखिए सिर्फ कुल और कुल में फर्क देखिए, काफ और काफ दोनों में क्या फर्क है, उसको फर्क को आपको सीखना पड़ेगा, वरना अगर आप कुल को कुल कहेंगे, कुल हुवल्लाहु अहद और कुल हुवल्लाहु अहद, कहो अल्लाह एक है, खाओ अल्लाह एक है, चलेगा? खाओ अल्लाह एक है पढ़ेंगे तो, कुल हुवल्लाहु अहद कहो अल्लाह एक, कुल हुवल्लाहु अहद खाओ अल्लाह एक। इस तरह की बहुत सारी मिसालें हैं। फसल्ली लिरब्बिका वन्हर, अपने रब के लिए नमाज पढ़ और कुर्बानी कर। यहां पर वन्हर में हा है, अगर आपने उसको हे पढ़ दिया, हा पढ़ दिया यानी गोल वाली हा जो होती है, फसल्ली लिरब्बिका वन्हर, और उसको आपने हा पढ़ दिया तो क्या हो जाएगा, अपने रब के लिए नमाज पढ़ और डांट, अपने रब के लिए नमाज पढ़ और डांट। तो इसलिए इसको उलमा ने दो हिस्सों में तकसीम किया है, एक लहने खफी, लहन, लहन का मतलब गलती करना, और इसको दो हिस्सों में तकसीम किया गया है, एक लहने खफी और एक लहने जली। लहन का मतलब गलती करना, और लहने जली और लहने खफी। जैसे शिर्क भी दो तरह के हैं, शिर्क जली और शिर्क खफी, शिर्क अकबर शिर्क असगर, दो वही हैं, कुरान वही है जली है और हदीस वही है खफी है। लहने जली और लहने खफी, बड़ी गलती और छोटी गलती। लहने जली वो है कि इससे कलमा ही बदल जाता है, माना ही बदल जाता है। जैसे मिसाल के तौर पर सीन की जगह सा पढ़ना, सीन है सा पढ़ना, सा अलिफ बा ता सा, ये आपको सीखना पड़ेगा। सीन सात सा, तीनों में फर्क करना पड़ेगा।
इसलिए जो मखरज है हर्फ के निकलने की जगह वो आपको सीखना पड़ेगा। सीन सौत था तीनों में फर्क करना पड़ेगा। अगर आपने सीन की जगह सा पढ़ दिया और जीम की जगह पे जा पढ़ दिया और ऐन की जगह पर हमजा पढ़ दिया या किसी हरकत को आपने घटा दिया बढ़ा दिया तो इसको लहने जली कहते हैं। ये बड़ी गलती है। जैसे सूरह फातिहा की आयत नंबर 6 अनअमत अलैहिम उसको आपने पढ़ दिया अनअमत अलैहिम अनअमत अलैहिम और अनअमत अलैहिम। अनअमत अलैहिम का मतलब होता है जिन पर तूने इनाम किया, अल्लाह ताला आपने जिन पर इनाम किया, और अनअमत अलैहिम मैंने उन पर इनाम किया। है फर्क के नहीं? हम लोग सीखना ही नहीं चाहते तो क्या किया जाए। अनअमत अलैहिम और अनअमत अलैहिम, अनअमत अलैहिम अल्लाह ताला जिन पर तूने इनाम किया उन पर इनाम किया, आपने उन पर इनाम किया, और अनअमत अलैहिम मैंने उन पर इनाम किया। इसी तरह वकतला दाऊदु जालूता इसको पढ़ दिया वकतला दाऊदा जालूतू। दोबारा दोहराता हूं वकतला दाऊदु जालूता ये कुरान में है और उसको पढ़ दिया वकतला दाऊदा जालूतू। फर्क क्या हो गया? और मार डाला दाऊद ने जालूत को, और अगर गलत पढ़ा तो और मार डाला दाऊद को जालूत ने। फर्क क्या है? खाली पेश और जबर जबर का फर्क है ना, लेकिन मतलब पूरा बदल गया। ये लहने जली है, ये लहने जली है। अब सीखना जरूरी है कि नहीं आप खुद फैसला कीजिए। सूरह बकरा की आयत नंबर 255 कौन सी आयत है? 255 माशाल्लाह अल्लाहु ला इलाहा इल्लाहु यही है ना, अल्लाहु ला इलाहा इल्लाहु अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं। और अगर इसको किसी ने पढ़ा अल्लाहु अल्लाहु ला इलाहा इल्लाहु, जैसे बेचारे बंगाली वगैरह होते हैं वो जहां पर जबर है वहां पर अलिफ कर देते हैं, हाँ जहां पर अलिफ है वहां पे खा जाते हैं। अगर उसको कहना हो मारेगा मारेगा मर जाएगा तो कहेगा मरेगा मरेगा मार जाएगा। मिसाल दे रहा हूं सिर्फ, किसी का मजाक मकसूद नहीं है। उनको कितना भी बेचारों को मेहनत उनके पीछे कराओ, एक साहब 10 साल तक दिल्ली में रहे लेकिन वो बंगाली ही रहे, दिल्ली में रहते हुए भी उनकी उर्दू नहीं सुधरी। मारेगा मारेगा मर जाएगा बोलना है उसको तो बोलेगा मरेगा मरेगा मार जाएगा। तो जहां पे अलिफ है वहां अलिफ गायब कर दिया और जहां अलिफ नहीं वहां पे अलिफ लगा दिया। तो अगर अल्लाहु ला इलाहा इल्लाहु क्या अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, मतलब बदल गया। मुंदरीना को अगर मुंदरीना पढ़ा डराने वाले और डराए जाने वाले, मुसव्विरु को अल मुसव्वरु पढ़ा सूरत बनाने वाला सूरत बनाया हुआ, यानी जबर जेर के फर्क से मामला बदल जाता है। तो ये सारे लहने जली हैं। कुरान पढ़ने को लाइट नहीं लेना चाहिए बल्कि उसको सीखना चाहिए, कोशिश करना चाहिए। लहने खफी वो है कि आदमी जो है जो कवायद हैं जैसे अल्लाह, अल्लाह कहते वक्त में अल्लाह का जो लाम है उसको मुंह भर के पढ़ना चाहिए, पूर्व पढ़ना चाहिए। अगर उसने अल्लाह पढ़ दिया तो ये लहने खफी है, ये थोड़ा बहुत चल जाएगा, लेकिन उसको हुस्न पैदा करने के लिए उसको भी सीखना चाहिए। जैसे कहीं पर रा को जो है पूर्व पढ़ना चाहिए, रा को पूर्व पढ़ने के कायदे आप सीखेंगे, वहाँ पर उसने पूर्व की बजाय बारीक पढ़ दिया, जैसे अर रहमान रहीम पढ़ दिया उसने, ये लहने खफी। पढ़ना उसको क्या चाहिए? अर रहमान रहीम, रा को पूर्व पढ़ना चाहिए, जब रा पर पेश हो रा पर जबर हो तो उसको पूर्व पढ़ा जाएगा। तो ये बारीकियां हैं, इसको सीखना हमारे लिए जरूरी है। और अगर देखिए आप उर्दू के आपको मिसालें एक दो दे देता हूं, बा काब जबर बक और राय जरी बकरी, और अगर सिर्फ जबर को नीचे कर दें आप बाकी सब वैसे रखें
زبر جو ہے اس کو نیچے کر دے تو کیا ہو جائے گا؟ بکری. بکری اور بکری میں فرق ہے کہ نہیں؟ یہ اردو کی مثال دینا. خدا اور جدا ایک نقطے کا فرق ہے. خدا لکھا نقطہ خالی نیچے آ گیا سرک کے تو خدا جدا ہو گیا. ہاں وہ دعا لکھتے رہے اور ہم دغا پڑھتے رہے. بیچارہ دوست مجھ کو دعا دعا لکھتا تھا اور میں اس کو دغا دغا پڑھتا تھا. کیوں؟ ایک نقطے نے ساری گڑبڑ کر دی ہے نا. بہت ساری پینڈنگ مسٹیکس بھی ہوتی ہے نا, ایک لگ جاتا ہے لیکن وہ دعا جو ہے وہ ایک نقطے کی وجہ سے دغا بن گئی. اس طرح کی کئی مثالیں. میں ہمیشہ ایک لطیفہ بھی سناتا ہوں اس کے بارے میں, سن لیجئے تھوڑا سا انٹرسٹ آئے گا. ایک آدمی کا نوکر تھا ایک, اور وہ کوئی بھی اس کو کام کرنے کے لیے دیتا تھا تو وہ ایک دو روپیہ بچا کے لاتا تھا. اب ایسے نوکر سے جو مالک تھا وہ تھک گیا تھا, ارے کیا یار ہر جگہ سے ایک دو روپیہ بچا کے لاتا ہے. ایک دن کام دیا اس کو ایک, کہا کہ یہ کام دے رہا ہوں اب دیکھتا ہوں اس میں تو کیسے پیسہ بچا کے لاتا. اب اس نے کہا یہ لے انگوٹھی اور اس پر حسین نون لکھا کے حسن, ایک حرف کا ایک روپیہ لے گا, یہ تین روپیہ اب دیکھتا ہوں تو کیسا بچا کے لاتا. جب لوٹ کے آیا تو کہا ایک روپیہ بچا کے لایا ہوں. نہ کیسے؟ میں نے اس کو کہا خس لکھ خس, خاک اور سین کو گھسیٹ دے. تو جب اس نے خس لکھ دیا تو میں نے کہا وہ نقطہ جو خا پہ لگانے والا ہے وہ سین کے پیٹ میں لگا دے. تو اس کو تو دو ہی حرف لکھنا پڑے, ہا اور سین لکھا تھا اس نے, اور وہ نقطہ جو کہیں تو نقطہ لگائے گا نا تو, یہ ہا کے اوپر سے خا کے اوپر کی بجائے ادھر سین کے پیٹ میں لگا دے تو وہ حسن ہو گیا. ایک نقطہ دیکھیے, خس اور حسن, خس کدھر ہے اور حسن کدھر ہے, لیکن ایک نقطے میں کہاں سے کہاں معاملہ ہو گیا. اس لیے بہت ضروری ہے کوشش کرے آدمی, کوشش کرے جس قدر اس سے ممکن ہو سکے قرآن کو بہتر سے بہتر پڑھنے کی کوشش کرے. کامل کوئی نہیں ہے میرے بھائیوں, مکمل کوئی نہیں ہے, اکمل ذات صرف محمد صلی اللہ علیہ وسلم, ان کے بعد صحابہ اکرام رضی اللہ عنہ کا نمبر ہے. صحابہ کی محنتیں کیسی تھی قرآن کے بارے میں, کس طرح وہ محنت کرتے تھے قرآن پر, اور ایسے ہی ایکسپرٹ نہیں بن گئے وہ قرآن کے, انہوں نے محنتیں کی ہوں گی. ایک چھوٹا سا بچہ عمر بن سلمہ, سنا ہے آپ نے بار بار, کہ جب قوم اللہ کے نبی سے دین سیکھ کر کے لوٹی, اللہ کے نبی کا حکم لے کر لوٹی کہ آپ کو دن اور رات میں پانچ مرتبہ نماز پڑھنی ہے اور جو آپ میں سب سے زیادہ قرآن جانتا ہو وہ آپ کا امام بنے گا, تو اب میٹنگ بیٹھی کہ صاحب ہم میں سب سے زیادہ قرآن کون جاتا, تو وہ آٹھ نو سال کا لڑکا, سات آٹھ سال کا کھڑا ہوتا ہے عمر بن سلمہ کہ میں سب سے زیادہ قرآن جانتا ہوں. بھائی یہ کیا بات ہوئی, تم کیسے قرآن جانتے ہو؟ کہ جو بھی قافلہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے آتا تھا میں اس قافلے والوں کو پوچھتا تھا کہ تم میں سے قرآن کس کو زیادہ یاد ہے, کتنا قرآن یاد ہے, اور ان سے سن سن کر کے میں نے قرآن یاد کر لی. وہ سات آٹھ سال کے بچے کو امام بنایا گیا, وہ ایسا بچہ تھا کہ اس کے پاس کپڑا نہیں تھا صحیح پہننے کے لیے. لوگوں نے شکایت کی کہ تمہارے امام کا تو سطر نظر آ جاتا ہے, کپڑا پھٹا ہوا ہے, اس کے لیے کپڑے کا تو انتظام کرو. تو سارے لوگوں نے مل کر کے رقم جمع کی اور عمر بن سلمہ رضی اللہ عنہ کے لیے نئے لباس کا انتظام کیا, اور جب وہ پہنایا گیا ان کو لباس, کہتے ہیں میرے لیے بہت بڑا خوشی کا دن تھا وہ جس دن مجھ کو نیا کپڑا پہنایا. ان کے پاس کپڑا نہیں ہوتا تھا پہننے کے لیے, لیکن قرآن. آپ دیکھیے ایک بچہ ہے چھوٹا سا, ہمارے بچے کیا مانگتے ہیں آج؟ ہمارے بچے وائی فائی کا کنیکشن مانگتے ہیں. کیا مانگتے ہیں آج؟ ابا وائی فائی کا کنیکشن چاہیے. وائی فائی سے بھی ہاں اور انٹرنیٹ سے بھی بہت سارے خیر پائے جا سکتے ہیں, لیکن سوچ ہونی چاہیے بھائی. چھوٹے چھوٹے بچے ہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دور کے کس طرح قرآن سے شغف تھا ان. تو چلیے شروع کرتے ہیں. سب سے پہلے حروف آپ جانیے کتنے حروف ہیں. الف سے یا تک 28 حروف ہیں, اور ان 28 حروف کو حروف تہجی کہتے ہیں کیونکہ ان سے ہجا کیا جاتا ہے, ان کو جوائنٹ کیا جاتا ہے, ان کو جوائنٹ کر کے پڑھا جاتا ہے. الف سے یا تک
अलिफ बा ता सा जीम पढ़ना ऐसे चाहिए। हम लोग बचपन में कैसे पढ़ते थे और आज भी कई जगह पर अलिफ बे ते से जीम हे खे ऐसे पढ़ते थे, लेकिन उसका पढ़ने का तरीका क्या है? अलिफ बा ता सा जीम आ खा दाल दाल रा जा सीन शीन साद वाद पा वा आइन गाइन फा काफ काफ लाम मीम नून वाव हा या। ये हुरूफ हैं, हुरूफ तहज्जी अलिफ बा ता सा जीम हा खा दाल दाल रा जा सीन शीन साद वाद ता वा आइन गाइन फा काफ काफ मीम नून वाव हा या। इसमें आपको किसी को भी मजहूल नहीं पढ़ना है जो आम तौर पे पढ़ा जाता है। अरबी को अरबी लहजे में पढ़ना है, इंडिया के हिसाब से नहीं पढ़ना है। अलिफ बे ते से ये इंडिया स्टाइल है और अलिफ बा ता सा ये अरब स्टाइल है। कुरान अरबी में है इसलिए उसको उसी तरह पढ़ना चाहिए। तो ये अलिफ से लेकर या तक ये जितने हरूफ हैं 28, इनको हरूफ तहज्जी कहते हैं। इसको याद रखिए आप, कोई भी हर्फ जो है आप इंडिया के हिसाब से नहीं पढ़ेंगे। देखिए इसमें कॉमन है बे, इसको बा पढ़ना है, ते ता पढ़ना है, से सा पढ़ना है, जीम दोनों जगह एक ही है, फिर उसके बाद है, ये है नहीं है बल्कि हा है, हा खै नहीं है बल्कि खा है, दाल कॉमन है, राल कॉमन है, फिर रे जे नहीं है, रा जा सीन कॉमन है, शीन कॉमन है, साद कॉमन है, वाद कॉमन है, अब तोय जोए नहीं है बल्कि पा वा। और यहां पर समझना है आपको ते यानी ता अलिफ बा ता और तौ दोनों का फर्क आपको समझना है कि ते कैसे बोला जाता है ता और तौ। असल में ता दाल और तौ ये तीनों एक ही जगह से करीब करीब निकलते हैं, ता ता दाल और तौ ये तीनों एक ही जगह से निकलते हैं। आप कोई किताब ले लीजिए उसमें से मखारिज आप देख लीजिए, इसकी मेहनत थोड़ी ज्यादा है, मुझे आपको मोटी मोटी चीजें सिखाना है। फिर आयन और गैन कॉमन है, ऐन गैन सब ऐन गैन ही बोलते हैं, फा फे को फा बोलना है हमको, फा काफ कॉमन है, काफ कॉमन है, लेकिन काफ और काफ के अंदर फर्क करना है। एक काफ जो है वो हलक से निकलता है, काफ काफ खौफ नहीं है, घुमाना नहीं उसको, काफ हलक से निकालना है। हलक के अंदर आप देखिए अंदर जो आखिर में कौवा है वो कौवे को टच करना है ऊपर, काफ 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 और काफ। कुछ लोग कहते हैं कसम से, है ना, वो एक जोक है, अरे बोले तू कसम खाया, बोले मैं छोटे काफ से खाया, बड़े काफ से नहीं खाया। तो उसको पूछा तूने कबूल जो मौलाना को बोला था निकाह करने पे, छोटे काफ से बोला था कि बड़े काफ से बोला था? अगर वहां पे छोटे काफ से बोला तो तेरा कबूल ही नहीं हुआ फिर। ये इस तरह के जोक्स मुसलमान, हाँ कसमों के बारे में भी जोक चलते हैं। तो काफ और काफ दोनों में फर्क, काफ काफ लाम सेम है, मीम सेम है, नून सेम है, वाव सेम है, फिर उसके बाद हा है, वहां पर हे पढ़ा जाता है, हमको हा पढ़ना है और वो हा में और हा में फर्क करना है। हाँ हा और हा वनहर वरना वनहर जो है वो वनहर वनहर कुर्बानी कर और डांट, दोनों में फर्क हो जाएगा। और फिर हमजा कॉमन है और ये को या पढ़ना है। मैं आपको दो चार चीजें लिख देता हूं बोर्ड पर ताकि आपको याद रहे, फर्क जिनमें करना है वो चीजें मैं आपको लिख देता हूं। समझते हैं,
सा सीन सौद, तीनों में फर्क करना है आपको। सा सीन सौद, तीनों का आवाज एक नहीं है, तीनों का आवाज अलग अलग है। सा सीन सौद, उसकी थोड़ी मेहनत है, आप किसी किताब को ले लें, उसमें आपको मिल जाएगा इंशाल्लाह। ता और ता, ता अलिफ बा ता और ये ता, दोनों में फर्क करना है आपको। जाल जा और जो, तीनों में फर्क होगा। जाल जा और जो, अल्लाह ताला ने फरमाया जिल्लन वलीला कि वो लोग गहरे सायों में होंगे, और अगर आपने इसको जिल्लन जलीला पढ़ दिया वो जिल्लत में होंगे, जन्नतियों को आप जिल्लत में डाल रहे हैं। ज़ा से जिल्लन जलीला, गहरे सायों में होंगे वो, और दाल में जिल्लन जलीला, वो बहुत ज्यादा जिल्लत में होंगे। इसलिए ज़ा ज़ा ज़ाल ज़ा और ज़ा, ज़ाल ज़ा और ज़ा, तीनों में फर्क करना है। ये दाल है, दाल के बाद ज़ाल, और ये ज़ा है और ये ज़ा है, तीनों में फर्क करना है, ठीक है। और सबसे ज्यादा फर्क आपको इसमें करना है, वरना कबूल आपका कबूल नहीं होगा और कसम आपकी झूठी हो जाएगी। हाँ, काफ और काफ, काफ घुमाने की जरूरत नहीं, कौफ नहीं करने का उसको, काफ अंदर से हलक से निकालने की कोशिश करना है, काफ और काफ। और इसको आसान बनाने के लिए ना जो तरीका है वो ये है, कभी भी किसी हर्फ के मखरज को आपको जानना है तो उसको ऐसे कर देने का, बस आपको समझ में आ जाएगा। अक इक उक, आसानी से समझ में आएगा। अस इस उस, अक इक उक, बोलने के लिए आसानी होगी आप जब इसको साकिन करके आपने आगे हरकत लगा दी। अक इक उक, अक इक उक, बहुत आसान है। और जब थोड़ा सा आप उसको देख लेंगे मखरज कहाँ से निकलता है, वो बाकायदा पूरा मुंह का शेप बना हुआ है और बताया गया है कौन सा वर्ड कहाँ से निकलता है, हमारे पास कायदे यहाँ पर रखे हुए हैं, उसमें आप थोड़ी सी मेहनत करके देख लेंगे और नहीं समझ में आता पूछेंगे, ठीक है। और ये हा और हा, इसमें भी फर्क करना। ये हा जो है ये हलक से निकलेगा, तीन छह हरूफ हैं जो हलक से निकलते हैं, आगे बात आएगी, वो हरूफ हलकी उनको कहते हैं, छह हरूफ हैं जो हलक से निकलते हैं, उनमें ये भी हलक से निकलता है और ये भी हलक से निकलता है, लेकिन दोनों में आपको फर्क करना है। एक इब्तदाए हलक से निकलता है, एक वस्ते हलक से निकलता है, इसलिए दोनों को अलग अलग पढ़ना है। ये हा है, हा और ये हा, ये हा है और ये हा है, दोनों में फर्क करना है। और सबसे हार्ड मखरज कौन सा है? नहीं, आयन वगैरह सब आसान है, हम लोग छः छः महीने तक ये मखरज को पढ़ाते थे बच्चों को। सबसे हार्ड मखरज कौन बोल रहा है? दौद। सबसे हार्ड मखरज दौद का है, सारे झगड़े इसी पर होते हैं। मौलाना दौलिन पढ़ रहे हैं, मौलाना दौलिन पढ़ रहे हैं, मौलाना दौलिन ही पढ़ रहे हैं, मौलाना जैसे पढ़ रहे हैं वैसे तुमको पढ़ने आ जाएगा तो फिर समझ जाओगे तुम कि मौलाना सही पढ़ रहे हैं गलत पढ़ रहे हैं। कुछ लोगों का काम यही होता है ना, खुद को कुछ आता नहीं है लेकिन मौलवी की कमी निकालने का। अब मौलाना बराबर दौद पढ़ रहे हैं जैसे पढ़ना है, लेकिन ये बेचारा जा ही रहे वो तो दौलिन पढ़ रहे, हमको दौलिन सुनाई दे रहा है, वो दौलिन नहीं होता है, वो दौलिन ही होता है। तो इसका मखरज सबसे ज्यादा आपको सीखना जरूरी है दौद का, अगर आपको गुमराही से बचना है, वल दौलिन गुमराही से बचना है अगर आपको, दौलन पहादा। हाँ, तो ये दौद का मखरज सबसे ज्यादा जरूरी है। गैरिल मकदूबी में भी दौद है और दौलिन में भी दौद है, ठीक है। इसको भी समझने के लिए यही तरीका। अव इज उद, गलत लिखा है दौद, अच्छा मेरे हिसाब से तो सही है।
आप सही है, मुझे ऐसे आता है। अब इद उद, ये जबान की करवट, जबान आपकी है ना, जबान की बाई करवट और ऊपर की दाढ़ है, उसको टच कर दिया आप, बस ये दुआत का मखरज। पढ़ते पढ़ते घूम नहीं जाना भाई यार, ऐसा करते करते घूम जा रहा है। हम लोग बच्चों को ऐसे सिखाते थे, जबान की करवट, जबान जो है उसकी करवट और ऊपर की बाईं तरफ की ऊपर की दाढ़, ये दाईं तरफ की दाढ़ नहीं, ऊपर की बाईं तरफ की दाढ़, इसको आप जब जबान की करवट को टच करेंगे, जबान की नोक को नहीं, स्टार्ट को नहीं बल्कि साइड को, थोड़ा सा टाइम लगेगा आपको। हम लोग लकड़ी मार मार के 6 महीने में मखरज सिखाते थे बच्चों को, कुछ बच्चों को 6-6 महीना लग जाता, कुछ जल्दी सीख जाते। तो दुआत का मखरज सबसे असल मखरज है और इसका सीखना भी ज़रूरी है, वरना माना बदल जाएगा। हाँ ठीक है, जाल, जा, जो और दुआत, ये चारों को याद रखिए, जाल, जा, वो, तो के बाद दो, तो के बाद जोए, तो दो और दौद। दौद का मखरज अगर आपको आ गया इंशाल्लाह सारे मखरज आ जाएंगे, ठीक है। तो इसकी कोशिश आपको करना है कि मखरज आप जल्द से जल्द सीखने की कोशिश करें। चले आगे, पांच चंद हरूफ आपको ऐसे बताता हूं जो आपस में कभी मिलते नहीं। ये 5 हरूफ ऐसे हैं, 6 हरूफ सॉरी, ये 6 हरूफ ऐसे हैं जो आपस में कभी नहीं मिलेंगे। अलिफ दाल से नहीं मिलेगा, दाल जाल से नहीं मिलेगा, जाल रा से नहीं मिलेगा, रा जा से नहीं मिलेगा, जा वाव से नहीं मिलेगा, अलिफ वाव से नहीं मिलेगा, दाल वाव से नहीं मिलेगा, जाल वाव से नहीं मिलेगा, रा वाव से नहीं मिलेगा, जा वाव से नहीं मिलेगा, कभी ये हरूफ आपस में मिलेंगे नहीं। अभी देखिए आप, बा है ये अलिफ से मिल सकता है, बा बा अलिफ बा, सा है या जीम है, समझिए आप जीम है, जीम जो है ये दाल से मिल सकता है, लेकिन ये हरूफ आपस में कभी नहीं मिलेंगे। कभी आप देखेंगे नहीं कि दाल और जाल और रा जो है जॉइंट लिखे हुए हैं। जारियात लिखना है अगर आपको तो जाल और रा कभी मिलेंगे नहीं, जारियात, या मिल गया, ता मिल गया, ये हुरूफ आपस में कभी नहीं मिलेंगे, पहली बात। और दूसरी बात, इन हुरूफ के दाईं तरफ तो कोई हर्फ मिलेगा, बाईं तरफ कोई हर्फ नहीं मिलेगा कभी भी, इस तरफ कोई भी हर्फ इनसे जॉइंट होगा, लेकिन जब उनके लेफ्ट में कोई हर्फ आएगा जैसे रा के बाद या आया तो जॉइंट नहीं हुआ, लेकिन रा के पहले अगर या आता तो जॉइंट हो जाता। ये सिर्फ एक आपके इल्म के इजाफे के लिए, कोई जरूरी इल्म नहीं है, ये सिर्फ एक पॉइंट, एक इल्म में ज्यादती के हिसाब से मैं आपको बता रहा हूं। बात समझ में आई, अलिफ दाल जाल रा जा वाव, ये हुरूफ आपस में कभी नहीं मिलते और इनके दाईं तरफ तो कोई हर्फ मिल जाएगा लेकिन बाईं तरफ कोई हर्फ नहीं मिलेगा, ठीक है। अब हम चलते हैं हरकात की तरफ। हरकात देखिए क्या है, पहचानते हैं हरकात को, ये जबर है फतहा, ये जेर है कसरा और ये पेश है मम्मा। अभी से दुआत बोलना शुरू कीजिए आप, मम्मा फतहा, जबर को फतहा कहते हैं, जेर को कसरा और पेश को मम्मा। हमारे यहाँ हम लोग जबर देर पेश पढ़ते हैं, ये भी चलेगा, लेकिन अरबिक स्टाइल में फतहा कसरा और दम्मा। एक को कहते हैं हरकत, इसे जबर हरकत, जेर हरकत और पेश हरकत, और तीनों को मिलाकर कहते हैं हरकाते सलासा। क्या कहते हैं? तीनों को मिलाकर कहते हैं हरकाते, अब इसको आप जैसे लिखना चाहें, तलाता भी लिख सकते हैं जैसे आप टीएच के साथ, ठीक है।
ऐसा भी लिख सकते हैं, फतहा। ये पूछूंगा मैं नेक्स्ट टाइम, नेक्स्ट टाइम हमारा जो दर्स शुरू होगा तो पहले सवालात होंगे, बाद में फिर आगे चलेंगे। नहीं तो मालूम पड़ा पीछे का सब चला गया, केजी का बोले, फर्स्ट का बोले, सेकंड का बोले, अभी थर्ड का पढ़ रहे। यहाँ पे ऐसा नहीं है, यहाँ पे केजी का भी याद चाहिए, फर्स्ट का भी याद चाहिए, सेकंड का भी याद चाहिए। फतहा दम्मा, फतहा कसरा और दम्मा, ठीक है। जबर जेर पेश, एक को कहते हैं हरकत, जबर हरकत, जेर हरकत, पेश हरकत, तीनों को मिलाकर बोलो। आप लोग स्टूडेंट हो अभी? हाँ मैं भी स्टूडेंट हूँ लेकिन फिलहाल नहीं हूँ। हरकाते सलासा, तीनों को मिलाकर हरकाते सलासा, याद रखिए इसको, ठीक है। फतहा कसरा दम्मा हरकत और हरकाते सलासा। जबर हमेशा कहाँ आएगा? ऊपर। जेर हमेशा नीचे। और पेश हमेशा ऊपर। कभी गलती से जेर अगर जबर नीचे आ गया तो वो क्या हो जाएगा? जेर हो जाएगा, ठीक है। अब जिस हर्फ पर हरकत हो, जैसे हरकाते सलासा, इसको याद रखिए आप, जबर जेर पेश को भूलिएगा मत। अब ये हर्फ है, इस पर हरकत आ गई। ये हर्फ है, बा हर्फ है, ता हर्फ है, जीम हर्फ है, खा हर्फ है, जाल हर्फ है, और इस हर्फ पर अब हरकत आ गई। बा पर क्या आया? फतहा। ता पर फतहा। जीम पर बम्मा पेश, जम्मा। खा कसरा, जाल बम्मा। अब जब हर्फ के ऊपर हरकत आ गई तो इस हर्फ को जिस पर हरकत है इसको हरकत वाला कहेंगे या मुतहर्रिक कहेंगे? हरकत वाला। ये ऐसे कुछ भी नहीं है, सिर्फ बा है। अब इसको पढ़ना है, हरकत में लाना है, इसको चलाना है, आगे बढ़ाना है, तो इस पर ये होना चाहिए जबर जेर या पेश, तब ये पढ़ा जाएगा, वरना बा ता सा कोई माना नहीं। अब उसको जब पढ़ना है, जोड़ना है, तो उसके लिए हरकत जरूरी है। याद रहेगा हरकत, ये हर्फ इसके ऊपर जब हरकत आ गई तो इसको मुतहर्रिक कहेंगे, ठीक है, मुतहर्रिक। अब इसमें पढ़ने के सिलसिले में थोड़ा सा ध्यान रखना है, जैसे बा पर जबर है, बा पर फतहा है, जीम पर फतहा है, फा पर फतहा है, काफ पर फतहा है, खा पर फतहा है, दाल पर फतहा है, इसको कैसे पढ़ेंगे आप? बा जबर, बा जबर ब के बा पढ़ेंगे, इसलिए कि आपने इसको अगर बा पढ़ दिया तो फिर आपने अलिफ लगा दिया, ये खास ख्याल रखना आप। बा जबर ब, ता जबर त, सा जबर स, जीम जबर ज, हा जबर ह, खा जबर ख। आपने थोड़ा सा भी इसको बढ़ाया, पुराने पढ़े हुए लोग हैं वो आज तक ऐसी गलतियां करते हैं, इसलिए अनमता अलहिम को वो अनमता अलहिम पढ़ते हैं। बहुत सालों को आप सुनेंगे पढ़ते हैं इया का नाबुदू व इया का नस्ताइन, इसलिए कि उनको काफ जबर का सिखाया गया था पहले, ता जबर ता सिखाया गया था, तो आज भी उनको वो ता जबर ता याद है। तो हमको ये ख्याल रखना है, जरा सा भी खींचना नहीं है, अगर खींच दिया तो अलिफ हो जाएगा वो। जैसे मैंने कुछ मिसालें दिया बंगाली भाइयों की, जहां अलिफ नहीं है वहां अलिफ बना देते हैं, जहां अलिफ हो वहां अलिफ खा जाते हैं। याद रहेगा बा जबर ब, त
ता दबर त, सा दबर स, जीम दबर ज, हा दबर ह, खा दबर ख, दाल दबर द, जाल दबर ज, रा दबर र, जा जबर ज, सीन जबर स, शीन जबर श। बिल्कुल हल्का पढ़ना है इसको, जरा भी खींचना नहीं है। अगर खींच लिए तो फिर माना बदल जाए, ठीक है। दाल जबर द, काफ जबर क, खा जबर ख, फा जबर फ, जीम जबर ज, जा नहीं पढ़ना है, जीम जबर जा नहीं, जीम जबर ज, ठीक है। जैसे ये तीनों मिला देंगे अगर आप, द र स है ना, द र स, व ज द, इस तरह जरा सा भी खींचना नहीं उसको, आमल, ठीक है। बिल्कुल आसानी से इसको पढ़ना है, न स ब, जरा भी इसको खींचना नहीं है। तीनों में ऐसे ही ख्याल रखना है आपको, तीनों हरकात जब आप पढ़ेंगे, कौन है तीनों हरकात, फतहा कसरा और दम्मा, तीनों में आपको ख्याल रखना है कि जरा भी आप इसको खींचेंगे नहीं। जीम जेर जी, जीम जेर जी, जाल जेर जी, रा जेर री, सीन जेर सी, साद जेर सी, या जेर ई। आगे का जो सबक आएगा उसमें आपको समझ में आएगा कि क्यों इसको खींचना नहीं चाहिए। अगर इसको आपने जी पढ़ दिया, जीम जेर जी थोड़ा भी खींच दिया आपने, तो वहां पर या लग जाएगा, वो ऐसे हो जाएगा जीम जेर जी। अगर आपने खींच दिया उसको, जैसे फतहा में आपने सीखा कि हल्का पढ़ना है, बिल्कुल खींचना नहीं है, वैसे यहाँ भी हल्का पढ़ना है, जरा भी खींचना नहीं। जीम जेर जी, जा जेर जी, रा जेर री, सीन जेर सी, साद जेर सी, या जेर ये, ठीक है, याद रहेगा इंशाल्लाह। चलिए, ये सब बच्चों के सबक हैं, इसलिए आप लोगों के लिए कोई मुश्किल है ही नहीं इसमें। इसी तरह फतहा में भी, फतहा में जम्मा में भी वैसे ही रहेगा, हा पे शू, गाल पे जू, शीन पे शू। अच्छा, ये बड़ी शीन और छोटी शीन नहीं है हमारे यहाँ कुछ भी, बड़ा काफ छोटा काफ, बड़ी शीन छोटी शीन हमारे यहाँ कुछ भी नहीं है, हमारे यहाँ सीन है और शीन है। हाँ, नहीं तो पहले सीन को बोलते थे छोटी सीन और उसको बोलते थे बड़ी सीन, वो सीन बोलना ही नहीं सीखता था, वो दोनों को सीन ही रखता था, ये छोटी सीन ये बड़ी सीन, समझ गए। तो हमारे यहाँ ये भी नहीं है और छोटा काफ बड़ा काफ भी नहीं है, काफ काफ सीन छीन। हाँ, ये जरा सीखना है आपको, हमारे क्या नाम है शेब भाई, याद है कुछ के नहीं, याद है ना। हाँ देखो भाई, इसको भी खींचना नहीं है, अगर आपने इसको खींचा जरा सा भी तो फिर क्या हो जाएगा, ये जाल वापस जू हो जाएगा, हू रू शू वू यू लू रू, खींचना नहीं जरा भी। लू पढ़ दिया आपने इसको तो वहां पर वाव आ गया, शू पढ़ दिया खींच दिया थोड़ा सा, हल्का सा भी खींच दिया तो वाव आ गया वहां पर, हू रू शू वु यू लू रू। तो ये तीनों हरकात मैंने आपको समझा दी, ठीक है। अब एक पढ़ लीजिए एक बार और, ये क्या है, अब इसको इबली नहीं पढ़ना है, बहुत सारे लोग इबली पढ़ते हैं, ये इबिली है, बा के जेर को बराबर जाहिर करना है, इबिली, इसको खींचना भी नहीं है, इबिली नहीं, इबिली। इसी तरह और भी मिसालें बहुत सारी किताब के अंदर आपको मिल जाएंगी, मैं कुछ मिली जुली मिसालें आपके सामने लिख रहा हूं अभी,
उसको आप पढ़िए। फा नहीं है, नुसीफा नहीं, नुसीफा यही गड़बड़ है। जुकीरा पढ़ते जाओ। समझ में आ रहा है? मालिकी मलिकी नुसीफा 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 रुकीरा यारीथु उईदा सनुई आजीला दुलाली दुलाली। ठीक है, ऐसे पढ़ना है इसको, जरा सा भी खींचना नहीं है। अभी चार हुरूफ का बताता हूँ, दो चार मिसाल। ज्यादा अच्छा लिखना नहीं आता है मुझे। बराबर वाता दाऊ कलिमतु जुमुआती जुमुआती नहीं, हाँ आगे के लिए बता रहा हूँ, लोग जुमुआती पढ़ते हैं। मी यौमिल जुमुआती, हाँ मी यौमिल जुमुआती। हसनतु बियदिक वकुदिया। ठीक है, वतदाउ कलिमतु जुमुआति हसनतु बियदिका वकुदिया। और भी बहुत सारे हुरूफ हैं। ठीक है, वो याद रखिए जो मिसालें मैंने आपको दी। या का नाबुदू ऐसे पढ़ते हैं लोग बहुत सारे। क्या पढ़ेंगे इसको? इयाक नाबुदु व इयाक नस्ताईन, इसमें का नहीं पढ़ना है। और ये क्या है, इधर देखो, इधर गौर करो, अभी एक साकिन वाला बाद में आएगा। हाँ, इसको लोग पढ़ते हैं ना आबुदू, ना आबुदू, ना आबुदू पढ़ा तो गया काम से। सिरात अल्लदीना क्या है ये, इसको अना अमता पढ़ते हैं। और शुरुआत कहां से होती है, बहुत सारे कारियों को, इमामों को, मौलाना लोगों को आप सुनना, यहां से शुरू होती है, आला हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।
हम ये नेक्स्ट चैप्टर है हमारा, नेक्स्ट सबक है जज्म वाला, लेकिन सिर्फ मिसाल के लिए आपको बता दिया। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अनअमता अलैहिम नअबुदु, यहां पर अगर जबर पड़ेगा तो फिर माना बदल जाएगा। आप अक्सर उलमा को देखिए जो बेचारे नहीं जानते हैं, वो शुरुआत करेंगे अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, लाम पर वो जबर लगा देते हैं। ये सब चीजें बहुत, हाँ नअबुदु पढ़ेंगे, नअबुदु नअबुदु नहीं है ये, नअबुदु है नअबुदु, हाँ नअबुदु, यहाँ पे जबर लगा देते हैं लोगों, बता रहा हूँ नअबुदु पढ़ते हैं, नअबुदु ऐन ऐन के ऊपर वो झटका आएगा, नअबुदु इयाक नअबुदु, नस्तईन में झटका नहीं है, नस्तईन झटका नहीं है। ठीक है भाई, ये जो आपने पढ़ा फतह यानी कसरा का सबक जो आपने पढ़ा वो याद रहेगा आपको, बाजेर उसको याद रखने के लिए देखिए ये याद रखिए क्या है ये लिखा हुआ। ये अलग अलग पढ़िए एक साथ नहीं, इसको जोड़िए मत भाई, जिसमें जैसी इसमें आवाज आ रही है ना वैसी आपको इसमें आवाज निकालना है, समझ में बात आई। मिसाल के लिए जैसे वी टी पी जी ई डी सी बी में आवाज आ रही है वैसे बा ता आ, ती और जी इस तरह इसमें आवाज निकालनी, ओनली फॉर एग्जाम्पल। और वाव में यानी दम्मा में कैसी आवाज निकालना है, टू डू में जैसी आवाज आती है वैसी आवाज इसमें वू में निकालना है, पेश में निकालना दम्मा में। ओके ये सिर्फ मिसाल के लिए, इसमें एक बहुत बड़ी मिस्टेक क्या होती है वो आपको बता रहा हूं, हमारे भाइयों से डिस्कशन उसका हो चुका है। कुरान में आयत मौजूद है क्या है देखो भाई, उसके आगे भी है ना तुम्मा, एक मिनट यहां पर देखिए ये जो है ना इस पे आपको गौर करना है। ये बहुत सारे कारियों को आप सुनेंगे वो पढ़ते हैं लतरा उन नल जहीन, हाँ वुन्ना लतरा वुन्नल यहीन थुम्मा लतरा वुन्नहा आइनल यकीन। अक्सर लोगों को आप देखेंगे कि वो यहां पर हमजा पढ़ते हैं, आप आज से सुनना शुरू कीजिएगा अगर कोई पढ़ता है तो लतरा वुन्नल यहीन थुम्मा लतरा वुन्नहा आइनल यकीन, वाव के ऊपर पेश है तो उसको वाव पेश वू पढ़ेंगे, वाव पेश ऊ नहीं पढ़ेंगे, वाव पेश वू, जैसे आगे खड़े खड़ा पेश आएगा उल्टा पेश, उसमें मिसाल मैं भाई से हमेशा जिक्र करता हूं, असल में वो है कैसा आपको बता दिया, समझ गए लतापूर्ण जी याद रहेगा। चलिए इधर लिखता हूं, उसको रहने दीजिए, ये है असल में ऐसा, ये असल में ऐसा है लेकिन इसको ऐसा लिखा जाता है, ये उल्टा पेज जो है ये वाव के बराबर होता है, आगे चैप्टर में आएगा, ये असल ऐसा है। अब इसको लोग क्या पढ़ते हैं, दाऊदा पढ़ते हैं, है क्या वो दाऊदा है, बहुत कम लोग इस बारीकी को बताएंगे और बहुत कम लोग इस बारी को जानते हैं, दाऊदा वा वू रिया, वा वू रिया, वा उरिया नहीं, ये आएगा ये कुरान में भी है, वा उरिया भी है, दा वू दा वा वू रिया,
यस्ता, हमारे हाफिज साहब बैठे हुए अल्हम्दुलिल्लाह, पकड़ लेते हैं फौरन। क्या है ये? यस्ता वूना, यस्ता ऊना नहीं है, यस्ता वूना, वावूरिया, दावूदा, और ये लतरवुन्नल यहीम थुम्मा लतरवुन्नहा आयनल यहीम। कहीं पर भी आपको ऊ नहीं पढ़ना है, ये बहुत बड़ी मिस्टेक है, याद रखिए इसको, लिख लीजिए कहीं अगर लिखना है तो। ये हो गई अभी हरकात, सिर्फ एक चैप्टर हुआ है अभी, हरकात, हरकाते सलासा, मुतहरिक, याद है मुतहरिक, याद है किसको कहते हैं मुतहरिक? जिस हर्फ पर हरकत हो उसे मुतहरिक कहते हैं। गड़बड़ मत कीजिए, ये जबर देर पेश को हरकत कहते हैं, तीनों को मिलाकर हरकाते सलासा कहते हैं, ठीक है। जिस हर्फ पर हरकत हो, जबर हो या पेश हो या जेर हो, फतहा हो या कसरा हो या दम्मा हो, जिस हर्फ पर, उसको क्या कहते हैं? मुतहरिक, हरकत वाला, ठीक है। चलिए, अच्छा एक और चीज याद रख लीजिए, छोटी सी है, ज्यादा बड़ी नहीं है। जिस हर्फ पर जबर हो उसे क्या कहते हैं भाई? मफ्तू। ये ज्यादा याद रखने की जरूरत नहीं है, सिर्फ ऐसे ही बता दे रहा हूं आपको। जिस हर्फ के नीचे जेर हो मकसूर, कसरा से मकसूर और फतहा से मफ्तू, और जिस हर्फ पर पेश हो दम्मा से मदमूम। ये याद रखना जरूरी नहीं है, सिर्फ आपके इल्म में इजाफा हो इसलिए बता रहा हूं। मफ्तू, जिस पर फतहा हो, मकसूर, जिसके नीचे कसरा हो, और मदमूम, जिसके ऊपर पेश हो फतहा दम्मा हो, ठीक है। मफ्तू, मकसूर और मदमूम, और भी इनके लिए दूसरे हरूफ भी आते हैं लेकिन यही काफी है जानना, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, और इसको याद रखने के लिए ये उंगली को बंद करना खोलना, बाद अबर बा, ताद अबर त, साद अबर स, ये भी मिसाल आप याद रख सकते हैं, बाद अबर बा, ताद अबर त, जैसे उंगली बंद करना खोलने में जितना टाइम लगता है उतने में ही आपको जबर जेर और पेश को पढ़ना है, जरा भी खींचना नहीं है, ओके। अब नमाज पढ़ते पढ़ते ऐसा मत करने लगना भाई। हर्फ के ऊपर एक ऐसी ऐसी निशानी आती है, देखा आपने कभी? बहुत देखा है मौलाना। इस निशानी को जज़्म कहते हैं और इसका दूसरा नाम है सुकून, ठीक है। हर्फ को जोड़ने के लिए, आगे पढ़ने के लिए ये सुकून लगाया जाता है, लेकिन साकिन हर्फ कभी भी तनहा नहीं पढ़ा जाता है, मादूर है ये, बा के ऊपर जज़्म लगा हुआ है, कुछ भी नहीं पढ़ा जाएगा। लेकिन जब इसके आगे कोई हरकत वाला हर्फ आएगा तब इसको पढ़ा जाएगा। साकिन यानी ठहरा हुआ, मुतहरिक यानी हाँ जो मूवेबल है, चल रहा है, और साकिन यानी रुका हुआ है, ठहरा हुआ है। अब इसको चलाने के लिए क्या चाहिए? कोई हरकत वाला चाहिए आगे, तब जाकर के ये चलेगा। तो जिस ये जज़्म है, जिस हर्फ पर जज़्म हो उसको साकिन कहते हैं, जिस हर्फ पर जज़्म हो उसको साकिन कहते हैं। और जज़्म वाला हर्फ जो है वो अपने से पहले वाले हरकत वाले हर्फ से मिलाकर पढ़ा जाता है, और जब वो मिलाकर पढ़ा जाता है तो आवाज़, जैसे यहाँ आवाज़ पैदा हो रही है, टेबल पर मैं हाथ मारूं ये आवाज़ पैदा हो रही है, वैसे आवाज़ पैदा होगी इसके इससे मिलने से। जैसे अलिफ, इसके ऊपर फतहा है, ज़बर है,
और ये बा जो है साकिन है, अलिफ बा जबर अब हो जाएगा, वरना बा अकेला नहीं पढ़ा जा सकता था। अलिफ इसके साथ आ गया, कोई भी हर्फ आ गया हरकत वाला, अब ये पढ़ा जाएगा अलिफ बा जबर अब, दाल बा जबर दब, हाँ इस तरह सारे हरूफ पढ़े जाएंगे। आगे मैं मिसालें आपको देता हूँ, ठीक है। साकिन समझ में आ गया, जिस हर्फ पर जज़म हो उसे साकिन कहते हैं। साकिन हर्फ अपने से पहले वाले हरकत वाले हर्फ से मिलाकर पढ़ा जाता है, ठीक है। अब इसके आगे कोई हरकत वाला हर्फ आया तो साकिन के आगे नहीं पढ़ा जाएगा, इसको अलग से पढ़ेंगे, ये इसे जॉइंट नहीं होगा, इसको अलग से पढ़ेंगे। मिसालें दे रहा हूं, थोड़ी बड़ी बड़ी मिसालें दे रहा हूं ताकि आप लोग आसानी से समझ जाएं। पढ़ते जाइए, ऐसे बच्चे होना चाहिए कि मौलाना क्या लिखने वाले पहले मालूम हो जाए। देखो क्या है भाई, पढ़ो जरा अच्छी तरह से। फिल अर्दी, फिल अर्दी, लाम जाहिर होना चाहिए, फिल अर्दी। लेकिन इसको बराए मेहरबानी सुनना अभी आगे से आप लोग, हाँ लोग कैसे पढ़ते हैं, अब आपको मजा आएगा इंशाल्लाह कुरान पढ़ने में। लोग इसको ऐसा पढ़ते हैं, लोग इसको ऐसा पढ़ते हैं, फिल अर्दी, फिल्लर्दी नहीं है ये। बहुत सारे कुरान को आप सुनेंगे, अच्छा अच्छा कुरान पढ़ने वाले भी फिल्लर्दी, या ऐसे लाम वाला जहां भी मामला आता है वहां पर लोग तशदीद लगा देते हैं, या और लाम का मामला आता है, जेर हो कसरा हो और लाम हो तो लोग अक्सर तशदीद पढ़ते हैं। फिल्लर्दी नहीं हो, फिल्लर्दी, लाम जाहिर होना है और लाम साकिन जाहिर होना है, फिल्लर्दी, ठीक है। ये अल हब तुम, यहां पर बा को पढ़ने का कायदा आपको सिखाया जाएगा आगे जी। ये फिल अर्दी है, लोग इसको फिल अर्दी पढ़ते हैं, हाँ मिला देते हैं इसको, लाम को दो बार पढ़ते हैं, फिल लर हो गया ये, फिल लर, हालांकि मतलब पूरा चेंज हो गया इसको, फिल अर्दी और फिल अर्दी दोनों में फर्क है। यहां पे लाम को आपको जाहिर करना है और एक लाम पढ़ना है, और यहां पे दो लाम लोग पढ़ लेते हैं। फिल अर्दी अधब तुम, इसमें बा को पढ़ने का एक तरीका आपको अभी सिखाया जाएगा आगे, साकिन का सबक चल रहा आगे और एक सबक आएगा। अधब तुम फन तबदत, फन ये अलिफ नहीं पढ़ा जाएगा, फन तबदत, तबदत, फन तबदत, दोबारा लिखूं, फा के ऊपर जबर है, नून ता बा, ये फन हो गया, त ब जत, फन अलिफ नहीं पढ़ा जाएगा, ये
वो तो अल्लाह ताला से पूछना पड़ेगा। हाँ, आपके यहाँ बहुत सारे वर्ड्स हैं साइकोलॉजिकल में, पी नहीं पढ़ा जा रहा है, नॉलेज में के नहीं पढ़ा जा रहा है, लिखते क्यों आप? वैसे साइलेंट है ये भी। अलिफ वाव या तीन हरूफ ऐसे होते हैं जो साइलेंट, आगे एक सबक है इसमें। अलिफ वाव या तीन हरूफ ऐसे हैं जो साइलेंट, यहाँ पे आप देखिए फिल अर्दी में या और अलिफ दोनों साइलेंट है। फा का जो जेर है उसको सीधा लाम से मिलाया गया है, ये या भी नहीं पढ़ा गया और अलिफ भी नहीं पढ़ा गया है ना, यहाँ पर या और अलिफ दोनों नहीं पढ़ा गया। तो तीन हरूफ हैं अलिफ वाव या जो साइलेंट होते हैं, और यही तीन हरूफ हैं जो मद्दा भी होते हैं, वो आगे सब तफसीलात आएगी। फन तबादत, ठीक है, तस्ताजिल, तस्ताजिल, ता के बाद सीन है, ता सीन जबर तस, ता आइन जबर ता, तस्ता जीम लाम जेर जिल, तस्ताजिल, सब हार्ड वाले इसीलिए लिख रहा हूं कि आ जाए आपको। अम हिल हुम, अम हिल हुम, अम हिल हुम, फल यक तुब, फल आम जबर फल, या काब जबर यक, फल यक ता बापिश तुब, फल यक तुब, ठीक है। वग फिर लहुम, वाव गैन जबर वग, फार आदिर फिर, वग फिर लाम जबर ल, वग फिर ल हामिम पेश हुम, वग फिर लहुम। अब इसमें आपको समझ में आ रहा है कौन सी चीज क्या है, ये क्या है? हरकत है, फतहा है, जबर, जबर भी बोल सकते हैं चलेगा, लेकिन अलिफ मत बोलना। ये क्या है? जबर है, फतहा है, ये क्या है? हमजा है लेकिन मुताहरिक है, ठीक है। हाँ, अब ये क्या है? जाल साकिन है। ये एक एक आप जब कुरान पढ़ेंगे तो फिर हर हर्फ के अंदर, हर हर कलमे के अंदर आपको मालूम हो जाएगा, जब आप एक्सपर्ट हो जाएंगे, कि यहाँ पे कौन सा कायदा है। अभी तो 25-26 कायदे आपको सीखना है अगर आप आएंगे मुस्तकिल तो फिर आपको हर, आज बच्चे बहुत सारे ऐसे हैं, इनको बताओ भाई यहाँ पर क्या है, कौन सा कायदा है, वो बराबर बताएगा यहाँ पर कौन सा कायदा है। तो ऐसा एक्सपर्ट होना चाहिए अल्हम्दुलिल्लाह, ठीक है। यहाँ पर ये जाल साकिन है, हाँ जो है ये मुताहरिक है, फिर बा साकिन है, फिर ये मुताहरिक है। अभी हमने दो ही चीज़ें पढ़ी है, इसलिए हमको दो ही चीज़ें नज़र आ रही हैं, या तो मुताहरिक नज़र आएगा या तो साकिन नज़र आएगा, ठीक है। देख लीजिए एक बार अच्छी तरह से मिसालों को, और ये याद रखिए खास रमजान में पकड़ना कारियों को। फिल अर्दी, उसके बाद जो है साकिन तो आपको समझ में आ गया ना। जज़म वाले हर्फ को जैसे आपने जबर देर पे, यानी हरकत वाले हर्फ को आपने पढ़ा, वैसे ही जज़म वाले हर्फ को मज़ज़ूम कहते हैं, मज़ज़ूम, जिस पर जज़म हो, साकिन हर्फ हो, उसको मज़ज़ूम कहते हैं। अब हम सीखेंगे कलकला। देखिए इसके अंदर खुद ही काफ मौजूद है, कल कला में काफ मौजूद है। अरबी में कितना आसान है और इंग्लिश में कितना मुश्किल है, देखो। कल कला, कल कला का मतलब होता है खटखटाना, खड़खड़ाना या टकराना। किसी भी चीज़ की आवाज़ जो है वो टकरा कर जब वापस आती है तो इसको कलकला कहते हैं। जैसे हम लोग कैरम देखते हैं, खेलते नहीं बोल रहा हूँ, देखते बोल रहा हूँ, उसमें गोटी जाती है और रिबाउंड शॉट, रिबाउंड मार जरा बोलते ना, वो जैसे टक से जाकर के वापस आती है, ये टकराना जो हुआ ये है कलकला, जाकर के टकरा के वापस आ जाना। हाँ, एको भी कह सकते हैं उसको, लेकिन ज़्यादा एको हो जाएगा तो फिर आवाज़ बिगड़ जाएगी। सिर्फ टकराना, बस एको में तो 2-3-4 बार होता है ना, वहाँ 2-3-4 बार का मामला नहीं, सिर्फ एक ही बार की बात है।
एको में क्या होता है, हो ऐसे, ऐसा नहीं, सिर्फ एक ही बार टकराना है यहाँ पे, ठीक है। तो ये कलकला, खड़खड़ाना, खटखटाना या टकराना, उछलना भी है इसको कह सकते हैं, उछलती कोई चीज। पांच हुरूफ हैं, हुरूफ तहज्जी के 28 हुरूफ में से पांच हुरूफ ऐसे हैं जिनमें कलकला होता है, इन पांच के अलावा किसी में भी नहीं होता है। हुरूफ तहज्जी के 28 हुरूफ में से पांच हुरूफ में कलकला होता है, इनके अलावा किसी में भी नहीं होता है, पांच के अलावा, ठीक है। वो पांच हुरूफ है काफ, पा, बा, जीम, दाल, ये पांच हुरूफ हैं जिनमें कलकला होता है, काफ, पा, बा, जीम, दाल, और इसके मजमुए को कुतबू जद कहते हैं। कुतबू जद, जद दिन भी कह सकते हैं, इसलिए कि जब आखिर में कोई हर्फ होता है जबर देर पेश वाला, जब उसको साकिन करते हैं तो वो हरकत गिर जाती, तो कुतब जद भी इसको कह सकते हैं आप, और कुतब जद्दीन भी कह सकते हैं। काफ, पा, बा, जीम, दाल, कुतब जद, याद रखिए इसको, कुतब जद, कुतब जद याद रखेंगे तो काफ, तो बा, जीम, दाल याद रहेगा, याद हो गया ये पांच हरूफ। रुकिए, आप इतनी जल्दी क्यों कर रहे हैं हजरत, लास्ट में मतलब बीच में, बीच में नहीं आएगा, बीच में नहीं आएगा, बीच में भी आएगा। देखिए ये पांच हुरूफ हुरूफ कलकला हैं, और कलकला उसी वक्त होगा, वरना आप काफ देखेंगे कहीं भी तो कलकला शुरू कर देंगे, कलकला उसी वक्त होगा जब ये हुरूफ साकिन होंगे, जब ही तो टकराएंगे ना, ये तो टकराएंगे कैसे, जब इनके आगे हरकत वाला हर्फ होगा अब ये टकराव शुरू होगा। अक, इक, उक, अत, इत, उत, अब, इब, उब, अज, इज, उज, अद, इद, उद, ये पांच हुरूफ पूरे कुरान में कहीं भी साकिन आएंगे तो आपको कलकला करना है, चाहे वो बीच में आए चाहे लास्ट में आए, बीच में भी आ सकते हैं लास्ट में भी आ सकते हैं, लेकिन स्टार्ट में, स्टार्ट में नहीं आ सकते, इसलिए साकिन आए होंगे, साकिन वर्ड कभी भी स्टार्ट में नहीं आएगा, स्टार्ट में हरकत वाला ही आएगा जो उसको आगे चलाएगा। आई समझ में बात, साकिन हर्फ कभी भी स्टार्ट में नहीं आएगा, बीच में आएगा या एंड में आएगा, और एंड में भी अक्सर जबर देर पेश वाला हर्फ होगा आयत के एंड में, उसको आपको साकिन करना पड़ेगा, वो बात की तफसील है इंशाल्लाह। अभी आप ये याद रखिए, काफ, पा, बा, जीम, दाल, ये पांच हरूफ जब साकिन होंगे तो इनमें कलकला हो, ठीक है। कलकला करते वक्त इस बात का ख्याल रहे कि ये अब जो है, अब, इब, उब, देखो इधर गौर से, अब, इब, उब, मेरी होंठों को देखो, ये ऐसा नहीं हो जाना चाहिए, तशदीद वाला सबक आगे आएगा, अब्बा, इब्बा, उब्बा नहीं हो जाना चाहिए, ये क्या है, अब्बा, इब्बा, उब्बा, आगे सबक है तशदीद का, सिर्फ मिसाल के लिए, इतना कलकला नहीं करना है कि वो तशदीद बन जाए और अब्बा, इब्बा, उब्बा हो जाए, या अक्का, इक्का, उक्का हो जाए, सिर्फ टकराना है बस, आपको डबल नहीं पढ़ना है, जैसे भाई बोल रहे थे इको, तो इको में क्या है, डबल टिबल चौबल हो जाएगा मामला, आपको सिर्फ टकराना है उसको, अब, इब, उब, अक, इक, उक, अज, इज, उज, अद, इद, उद, अत, इत, उत, बस। ज्यादा आपने उसको कारी बनने की कोशिश की तो फिर वो तशदीद में बदल जाएगा, ठीक है। इसको बहुत, ये जरूरी पॉइंट है, ये इसलिए आपको बताया।
اتنا زیادہ قلقلہ نہیں کرنا ہے آپ کو کہ وہ تشدید بن جائے, ٹھیک ہے بھائی؟ یہ جو ٹکرانے کا احساس ہو رہا ہے نا, اب یہ ٹکرا ہے نا, دوسرے حرف کو آپ دیکھیے, یہ ات ہے, اس میں ٹکرا رہا ہے کیا؟ اگر اس میں آپ نے ٹکرایا تو غلط ہے. بہت سارے لوگ کیا پڑھتے ہیں, آپ شاید نوٹ کیے ہوں گے شیخ ہمارے عرفان صاحب, پڑھتے ہیں کیا ہے بھائی, پڑھو ذرا, یہ شمس کوویرت, اب یہاں کرتے کیا کرتے ہیں, کوویرت, ہاں, واذا النجوم انقدرت واذا البحار سجرت, مختلف جو آیت آخر میں تا آتا ہے وہاں پر وہ قلقلہ کرتے ہیں, حالانکہ تا حروف قلقلہ میں نہیں ہے, چونکہ ان کو با کی عادت ہے, تو کی عادت ہے, اس لیے وہ تا میں بھی قلقلہ کر ڈالتے ہیں. تو ہاں کئی صورتیں ایسی قرآن میں ہیں جہاں پر آدمی قلقلہ کرتے کرتے آخر میں ادھر جہاں نہیں ہے وہاں بھی کر دیتا. میں نے مثال بھی لکھی تھی لیکن ابھی شاید میرے سامنے نہیں ہے, سورہ تاریخ کے اندر ہے, سورہ تاریخ میں ہے, بس سما و تاریخ, اس میں آگے جب فی لوحی محفوظ وغیرہ میں پہنچتا ہے وہاں بھی قلقلہ کرنے کی کوشش کرتا ہے. اور ادھر شمس کویرت و ادھر نجوم ادھر سما ان فطرت, جہاں بھی تا آیا ہے وہاں پر لوگ قلقلہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں, وہ غلط ہے, ٹھیک ہے بھائی؟ چلیے اس کی مثالیں کچھ دیکھ لیتے ہیں, حروف قلقلہ کی. تھکان تو نہیں محسوس ہو رہی آپ لوگ کو؟ صحیح ہے نا؟ رجعی نہیں, رجعی بولیں گے تو زبر آ جائے گا, رجعی, یہی سب تو سیکھنا ہے اپنے کو. واقترب, قبلی کا, اس میں بھی کرتے ہیں بہت سارے لوگ, الم نشرح لک صدرک ورفعنا لک ذکرک, بڑا کاف, جو بڑا کاف نا, وہ بڑا کاف جو حلق والا کاف ہے اس کو پڑھتے پڑھتے اس میں بھی قلقلہ کرتے ہیں لوگ. کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے آدمی جب تجوید کا علم سیکھتا ہے نا تو پھر کراہیت ہونے لگتی کچھ اماموں کے پیچھے نماز پڑھنے, کیونکہ وہ جب جان جاتا ہے کہ بھائی یہاں کہاں کہاں پر مولانا گوتے کھا رہے ہیں, پھر اس کو بہت کراہیت ہوتی ہے, بھائی یہاں مولانا نے ادھر گوتا مارا ادھر گوتا مارا, ہاں, اس لیے ویسا تھوڑا سنبھال کے لینا بعد میں, بھائی ٹینشن میں نہیں آ جانا زیادہ. ہاں بھائی وہ تو اصل وہی میں اسی طرف جا رہا تھا کہ بھائی ایسا نہیں کہ بھائی آپ سیکھ گئے تو اس کا مطلب آپ کے سامنے سب پانی کم ہو گئے, اگر آپ کو کسی کو بتانا ہے تو اچھی طرح سے اس کو پہلے تو آپ خود اس پر مضبوط ہو جائیے, اس کے بعد آپ سمجھائیے اگر آپ کو سمجھانا ہے تو. شیخ ایسا اس کا طریقہ کیا ہے؟ شیخ میں ذرا سن رہا ہوں, آپ میرا سنیے نا, کہیں میرے اندر کوئی مسٹیک تو نہیں. اب ایسا نہیں ہو کہ وہ مسٹیک والے کو آپ کا صحیح ہے اس کو مسٹیک, خود کو مسٹیک یاد ہو اور وہ آپ کی مسٹیک نکالنے لگے آپ کے صحیح میں, ایسا بھی نہیں ہونا چاہیے. لیکن طریقہ یہی ہے, اگر کسی کا وضو آپ کو غلط نظر آ رہا ہے تو آپ اس کو وضو کر کے بتائیں, میرا وضو ذرا دیکھیے آپ صحیح ہے کہ نہیں, لیکن وہ ویسا ہونا چاہیے کہ جو غلطی مانے, ورنہ وہ آپ کے اندر جو ہے کیڑے نکالنے لگے گا. اللہ خیر کرے, دیکھیے بھائی کیا ہے لکھا ہوا, پڑھ لیجیے اتنا کافی ہے. افنا جعلو, دیکھیے یہاں پر جیم ہے, اب یہاں پہ تیسری چیز آپ کو سیکھنا پڑ رہی ہے نا, ابھی تک آپ کیا سیکھیں گے, یہ پوچھیں گے آپ کو یہ کیا ہے, آپ بولیں گے متحرک ہے, ہاں, یہ کیا ہے جیم, یہ ساکن ہے, اب تیسرا کیا سیکھا آپ نے, قلقلہ ہے.
ساکن بھی ہے اور وہ کیا ہے قلقلہ ہے. افنا جعلو, یہ جیم جو ٹکرا ہے دیکھو تھوڑا سا, افنا جعلو, ایک تو نجعلو, نجعلو پڑھا میں نے اور ایک نجعلو, افنا جعلو, یہ جیم جو ٹکرا رہا ہے یہ قلقلہ ہے. قبلو قبلو, رجعی رجعی, وقترب وقت, ایک اور دو, دو ہے اس میں. وسجد میں بھی ہے, وسجد, وسجد میں کیا جیم ہے نا, تو ہاں کی پہلے پہلے وسجد, وسجد میں دال ہے. وقترب قاف اور با ہے. وقترب قبلک, اس میں یہ قلقلہ ہے نا قاف, قلقلہ کبھی بھی متحرک نہیں ہوگا, ہمیشہ ساکن ہوگا. ہاں قبلی کا, ہاں مدموم ہوگا. قبلی کا مطلعی, تو آ کو ذرا تیز سے الگ کرنا ہے, یاد رکھیے مطلعی. اب تارے گا تو پھر آپ وہاں پہ قلقلہ نہیں کریں گے. مطلعی صدرک, صدرک صدرک, کاف میں قلقلہ نہیں ہوگا, دال میں ہوگا. صدرک قبلی کا مطلعی, ٹھیک ہے, سب آ گیا نا, با آ گیا, جیم آ گیا, دال نہیں آیا, دال بھی آ گیا ہے نا, ٹھیک ہے, تو آیا نا مطلعی میں, ایک ایک بتا دیا سب کا. ویسے بتائیں گے تو بہت ہے, پھر لکھا ہوا میرے پاس, ٹھیک ہے بھائی. اسی طرح آخر میں بھی, آیت کے آخر میں بھی آتا ہے, ویسے آیت کے آخر میں آئے گا شقاقن, تو اس کو یہاں پر آپ شقاق کر دیں گے. محیط آئے گا آیت کے آخر میں, محیط, محیط ہے نا, محیطن رہے گا وہ, لیکن آیت آنے کے بعد وہ محیط ہو جائے گا, محیط. تبت یدا ابی لہب و تب, وہاں پر تشدید والا ہے, و تبا ہے وہ اصل میں, تو اس کو و تب پڑھیں گے. تبت یدا ابی لہب و تب, تشدید نہیں رہے گی وہاں پہ, ایک ہی بار پڑھا جائے گا, قلقلہ پڑھا جائے گا. اس طرح کے بہت سارے قرآن میں آپ کو ملیں گے انشاءاللہ. شقاق کوئی فرق نہیں, اس کو کھینچیں گے آخر میں, جو آپ کا مد اصلی ہے اس کو کھینچیں گے آپ, لیکن یہاں پر جو ہے آپ اس کو سختی سے, تھوڑی سی سختی اس کے اندر ہوگی اینڈ کے حساب سے. ہاں یہ شقاق اینڈ جو رہے گا اس میں تھوڑی سی سختی ہوگی, شقاق محیط, تھوڑی سی سختی رہے گی اس میں, بیچ میں رہے گا اس میں ویسی سختی نہیں رہے گی, شدت بولتے ہیں اس کو. تشدید والا حرف اگر آتا ہے یا آخر میں اس طرح کو گھر آئے گا تو اس کو تھوڑا شدت سے سختی سے پڑھیں گے, خاص طور سے اس میں و تب وغیرہ میں, اس میں خاص طور سے, ٹھیک ہے. چلیں آگے, کیا بھائی پیچھے کا یاد ہے کہ سب بھول رہے ہیں, یاد ہے نا کے جی کا فرسٹ کا, اب ہے نمبر حروف مد یا مد اصلی. الف مدہ, واو مدہ, یا مدہ, ابھی تک صرف ہم نے حرکت پڑھی زبر زیر پیش اور جوائنٹ کرنے کے لیے ساکن حرف پڑھا, اور ساکن میں ایک قسم ہم کو اور قلقلہ بتائی گئی. اب حروف کو ہم کو کھینچنا ہے,
खींचने के लिए मद ज़रूरी है और उसके लिए तीन हरूफ मेन हैं जो एक हर्फ को खींचने में मदद करते हैं, खींच कर पढ़ने में एक हर्फ को मदद करने वाले तीन हरूफ हैं, वो अलिफ, वाव और या, ये तीन हरूफ। अलिफ खाली के पहले जब ज़बर आए तो वो मद्दा होगा, अलिफ मद्दा। वाव के पहले पेश आए तो वो मद्दा होगा और या के पहले ज़ेर आए तो मद्दा होगा। अलिफ से पहले, अलिफ से पहले ज़बर, वाव से पहले पेश और या से पहले ज़ेर, हमेशा ऐसे होगा, कभी अदली बदली नहीं होगा। अलिफ के पहले हमेशा ज़बर आएगा तो अलिफ मद्दा होगा, वाव के पहले हमेशा पेश आएगा तो वाव मद्दा होगा, या के पहले हमेशा ज़ेर आएगा तो उस या को मद्दा कहेंगे। ये क्यों बताया जा रहा है? इसलिए कि वाव और या, आगे सबक आएगा उसमें दोनों के पहले ज़बर आएगा और वो अलग चैप्टर होगा, उसका अलग नाम होगा। इसलिए ये बताया जा रहा है कि वाव के पहले जब पेश आएगा तो वो ये नहीं होगा जो बाद में बताया जाएगा, और वाव के पहले ज़बर आएगा तो वो ये नहीं होगा। आ रहा है कि जा रहा है? उनको नहीं आ रहा है? हाँ वही कह रहा हूँ ना, आप इसको याद रखिए। पहले फिलहाल देखिए, आगे आपको बताया जाएगा हुरूफ़े लीन आएंगे, दो हुरूफ़े लीन, और वो भी होंगे वाव और या, और उनके पहले हमेशा ज़बर आएगा। हुरूफ़े लीन में वाव और या के पहले हमेशा ज़बर आएगा। यहाँ पे क्या है? वाव के पहले पेश, यहाँ पे वाव के पहले क्या है और या के पहले क्या है, लेकिन लीन में क्या आएगा? दोनों के पहले ज़बर आएगा। ये डिफरेंस याद रखिए, जब भी वाव के पहले पेश आप देखें तो वो मद्दा है, खींचा जाएगा। या के पहले ज़ेर देखें तो वो मद्दा है, खींचा जाएगा। आगे आएगा ज़बर, और वाव के पहले ज़बर और या के पहले ज़बर है तो फिर वो लीन होगा, उसके पढ़ने का अलग तरीका होगा। ये सिर्फ डिफरेंशिएशन के लिए आपको बता रहा हूँ, आगे जो सबक आएगा लीन का उसमें आपको फिर समझ में आ जाएगी बात। यहाँ पर ये याद रखिए आप, अलिफ के पहले ज़बर आए तो अलिफ मद्दा होगा, वाव के पहले पेश आए तो वाव मद्दा होगा, या के पहले ज़ेर आए तो या मद्दा होगा। अब इसकी मिसाल देखिए, यही गड़बड़ है देखो, है ना। भाई बोर्ड कितना यूज हो रहा देख रहे ना, पढ़िए भाई। इबादीना, ये जो खींचा गया ना ये मद है। इबादीना को भी इतना नहीं खींचना कि मद हो जाएगा, जो मद मुनफसिल और मद मुत्तसिल, लंबा ज्यादा नहीं। जबर में यानी हरकत में और अलिफ में थोड़ा सा ही फर्क होना चाहिए, इतना ज्यादा नहीं खींचना है। इबादीना नहीं हो, समझ गए? एक ये एक हरकत है तो ये दो हरकत हो जाएगा, बस इतना ही। इबादीना वा अथ्कालहा फला यखाफु, समझ में आ रहा ना कैसे पढ़ रहा हूं मैं? फला यखाफु वला जुनाह, ठीक है। अब यहां पर हा नहीं पढ़ा मैंने, वला जुनाह नहीं पढ़ा,
ہا پڑھا حرکت ہے، یہاں پر بھی یخافو نہیں پڑھا میں نے، پڑھیے واپس، عبادینا واثقالها فلا یخاف ولا جناح، ٹھیک ہے، ولا جناح، ٹھیک ہے، جناح ہے اصل میں، وہ پیش رہ گیا میرے سے، ولا جناح، یہ مد اصلی الف کی مثالیں ہو گئی، مد اصلی الف یا حروف مدہ الف. ابھی ہم چلتے ہیں یا کی واو کی مثال کی طرف، ٹھیک ہے، واو کی مثال ہے، پڑھو، توبو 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 توبو، پڑھیں گے تو واو نہیں پڑھا گیا، صرف با جو ہے وہ دمہ والا پڑھا گیا ہے نا، توبو اعوذ، ہاں یہاں پر دیکھو یہ اعوذ پڑھتے ہیں لوگ اس کو، اعوذ باللہ، ہاں یہ فرق کرنا ہے یہاں پہ الف اور عین، اعوذ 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 نہیں اور اعوذ بھی نہیں، سنیے میری آواز پہلے، اعوذ بھی نہیں اور اعوذ بھی نہیں، پہلے میں نے دونوں عین پڑھا بعد میں دونوں الف پڑھا، یہاں پر پہلے الف ہے پھر عین ہے، اعو اعو اعو، تھوڑا سا ٹائم لگے گا، اعو جیسے وہ ہے، کیا ہے وہ، تطلعو مولانا اللتی، ہاں یہاں پر بھی آپ کو تھوڑا سا مسئلہ ہوئے گا، تتا لیو برابر ہے، تا اور تا میں فرق کرنا پڑے گا، تطالیو نہیں چلے گا یہاں پہ، تطالیو تطالیو تطالیو، تا ہے پھر تو ہے، کچھ لوگ کیا کرتے ہیں دونوں تا پڑ جاتے ہیں یا دونوں تا پڑ جاتے ہیں، تطالیو صحیح نہیں ہے، تطالیو بھی صحیح نہیں ہے، تطالیو پڑا تھا ہے نا، ہاں عربی نکالے چربی اور فارسی نکالے تیل، چلو کیا پڑھا رہا تھا میں، ہاں یہ اعوذ اعوذ اعوذ، پہلے میں عین نہیں نکالنا ہے، دوسرے میں عین نکالنا ہے، اعوذ، سبق کون سا چل رہا ہے، ہاں مد اصلی بل واو، پہلے مد اصلی بل الف پڑھے ہیں، ابھی مد اصلی بل واو چل رہا ہے، یہ کیا ہے، رسول، اب یہاں پر واو لگا دیں، واو نہیں لگانا، رسول، ٹھیک ہے، ذوقو جیسے توبو تھا ویسے ہی ذوقو، یہ بھی ویسے ہی ہے، یا توبو یا توبو، قوتلو، اگر آپ نے اس کو ہلکا پڑھا تو آپ نے یہاں پر واو ختم کر دیا، قوتلو ایسا پڑھ دیا تو، قوتلو، ہاں ٹھیک ہے، یاد رہے گا نا، مد اصلی بل الف ہو گیا، مد اصلی بل واو بھی پڑھا دیا میں نے، اب تھوڑا سا ملی جلی مثال دیتا ہوں ایک دو، پھر یا کی طرف بڑھیں گے ہم لوگ، ہاں بولو بولو، کس پر، واؤ پر، واؤ پر جسم ہوگا، ظاہر سی بات ہے ساکن ہوں گے تبھی تو کھینچے جائیں گے نا، لیکن وہی بتایا نا آپ کو فرق، آگے جو فرق بتا رہا ہوں وہ یہی فرق ہے، یہ بھی ساکن ہوں گے وہ بھی ساکن ہوں گے لین والے، یہ واؤ یا جو ہوں گے یہ ساکن ہوں گے تبھی تو کھینچے جائیں گے، ورنہ کھینچے کیسے جائیں گے، الف خالی کے پہلے زبر، واؤ ساکن سے پہلے پیش، اور یا ساکن سے پہلے زیر آیا، تو یہ تینوں مد اصلی، اب یہ دیکھو ملی جلی تھوڑی مثال ہے،
भाई साहब पूछो, हाँ भाई कोई भी कोई सवाल आए जहन में तो। صابرون ऐसे ही है, बहुत सारी मिसालें, सिर्फ पहचान के लिए बता रहा हूँ। ठीक है, ये इतनी पढ़ी है, बाकी आगे बाद में बताता। हामिदून, फिर صابرون سابقون, इसमें कहां कहां मध्य असली है? ऐसा बोलो जहां अलिफ वाव है वह सब मध्य असली है। ऐसा शॉर्ट में बोलो, जहां पर भी अलिफ वाव है सब मध्य असली है। अभी घूरते बैठेंगे उसको, है कि नहीं मौलाना, गलत तो नहीं बोले? हाँ, हामिदूना, ये देखिए अलिफ के पहले जबर, दूना में वाव से पहले पेश, साबिरूना सात से यानी अलिफ से पहले जबर वाव से पहले पेश, अलिफ से पहले जबर वाव से पहले पेश। ठीक है, जितने भी अलिफ वाव है सब मध्य असली हैं। चलो इसमें, हाँ सब जगह नहीं, अभी और मिसालें देता हूँ आपको कुछ। देखो ये ऐसे है, इसमें तीनों मिसालें आएंगी। देखो है कि नहीं तीनों, है कि नहीं? ठीक है, काफी है तीन ना। नू ही हा फर्क करना है। नू ही हा उदीना उतीना, तीनों आ गया वाव या अलिफ, वाव या अलिफ, वाव। ठीक है, जरा ये पढ़ के बता जो मैं लिख रहा हूं अभी। शब भाई आप खास, ये वही है जो दाऊदा वाला था। यहां पर भी लोग क्या करते हैं, यू ई को पढ़ते हैं, युहयीकुम, जैसे दाऊदा का बताया था ना, वह वूरिया का बताया था, यस्तवूना का बताया था, वैसे यहां भी याद रखिए। और इसको शॉर्ट में जब लिखते हैं युहयी को तो ऐसे लिखते हैं, ये बाद में चैप्टर आएगा खड़े दबर वाला। अब इसको क्या पढ़ेंगे, युहयी पढ़ेंगे, युहयी नहीं पढ़ेंगे, समझ में? ये मिस्टेक करते हैं लोग, युहयी पढ़ते हैं लोग, युहयीकुम। यहां पर क्या है, मध्य असली है कि नहीं? कुछ है, एक्सपर्ट हो रहे हैं माशाल्लाह आप लोग, ऐसा सीखोगे आप लोग सिखा सको इंशाल्लाह। तो ये बहुत ज्यादा इसको नहीं खींचना है, सिर्फ एक हरकत के बराबर इसको खींचना है, जैसे ये हरकत है उसको एक हरकत मिलाकर दो हरकतों के बराबर इसको अलिफ को वाव को और या को खींचना है। ठीक है भाई, चले आगे। मध्य असली याद हो गया, मध्य असली बिल अलिफ, मध्य असली बिल वाव, मध्य असली बिल या, अलिफ के पहले वाव के पहले या के पहले। अभी इसी से मिलता जुलता टॉपिक है, उसको करीब में ले लेते हैं, बाद में फिर लीन की तरफ चलेंगे। ये क्या है, खड़ा दबर, खड़ी जेर बोलो या खड़ा जेर बोलो, फेमिनाइन जेंडर और मैस्कुलिन जेंडर में कुछ गड़बड़ मत करो, ये तो उसी में टाइम निकल जाएगा, मौलवी लोग इसी में बहस करते रहे। खड़ा दबर,
खड़ी जेर उल्टा पेश, देखा है ना कुरान में लिखा हुआ खड़ा दबर खड़ी जेर उल्टा पेश, देखो दोनों एक साथ मिलता है आपको इसमें। ईला फिहिम दो आ गया एक साथ, ये असल में कैसा था, ऐसा था, देखो ये असल में ऐसा था, ये असल में कैसा था, ऐसा था, ये अलिफ या देर ई लाम अलिफ जबर ला ई ला और फिहिम, ये ऐसा था तो इसको ऐसा लिखा गया। अब आप देखिए यहां पर खड़ा जबर ने किसकी जगह लिया है, या की, और खड़ा जेर ने या की जगह लिया है, खड़ा जबर ने अलिफ की जगह लिया, तो खड़ा जबर अलिफ के बराबर होता है और खड़ा जेर या खड़ी जेर या के बराबर, तो उल्टा पेश किसके बराबर हुआ, दैट्स ऑल। ये इसमें इतना ही समझना है, इसमें इतना ही समझना है बस, ज्यादा कुछ इसमें झंझट नहीं है। इसको खड़ा जबर खड़ा जेर उल्टा पेश ही कहते हैं, हरकत नहीं कहते इसको, ठीक है। खड़ा जबर अलिफ के बराबर, खड़ा जेर या खड़ी जेर वाव के बराबर और उल्टा या के बराबर, उल्टा पेश वाव के बराबर, अरबी नहीं मालूम मेरे को, नेक्स्ट नेक्स्ट इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम मैं बताऊंगा। इसको मद्दे सिला मद्दे बदल वगैरह बोलते हैं, बहुत तफसील है उसकी, इसके लिए उसमें मैं नहीं गया, मोटी मोटी चीजें आ जाए काफी। मद्य सिला मद्य बदल इस तरह बहुत सारी इस्तिलाहत हैं उसकी, इसकी मिसाल ले लीजिए भाई, एक साथ दे रहा हूँ सारी मिसालें। वूरिया वूरिया वूरिया, सिर्फ इसमें खींचना किसको है, वाव को, बाकी सबको नहीं खींचना है, तीनों मुतारिक, ठीक है। वूरिया ठीक है, आया ती ही, यहां पर वो मिसाल आई वापस, देखो देखो वो पढ़ रहा है वो बच्चा, दा वू, मुंह घूमना चाहिए, ऊ ऊ में भी घूमता है लेकिन वो ऊ होना चाहिए, ऊ नहीं होना चाहिए, दा वू द, ये या सीन जबर यस यस्तवून, गावून, ठीक है भाई, لأماناتهم ولا عادیات نہیں ول عادیات لام کے اوپر زبر نہیں پڑھنا ہے ول عادیات ول عادیات देखो खालातिक खालातिक खड़ा जबर नहीं है, जेर है, खड़ा जेर नहीं है, ठीक है, काफी है, एक और लिखता हूं, समावाति लिअमानातिहिम वल आदियाति, बहुत एहतियात करना है इधर, वाला आदियाति पढ़ लिया तो जबर हो गया। लाम में खास तौर से लोग गलती करते हैं, जब लाम साकिन होता है तो उसको अक्सर जगह पे, जैसे फिल्ला रदी बताया मैंने आपको,
वैसे ही बहुत सारी जगह पर लाम को साकिन को जबर पढ़ते हैं, वल आदियाति अलहम्दुलिल्लाह, ठीक है, वल आदियाति खालातिक खालातिक वूरिया वूरिया आयाति ही तिही पढ़ा तो जेर होगा, तिही पढ़ा तो खड़ा देर होगा, दाऊद, अब ये दाऊदा नहीं है, दाऊद यस्तवूना, ऊना नहीं है, वूना है, वू यस्तवूना, गावूना صالحاتي نستحيي إيني نستحيي ठीक है, ये खड़ा दबर, खड़ा देर और उल्टा पेश, और क्या रह गया, लीन तो आगे चलते हैं थोड़ा सा अभी आराम से अभी चलते हैं हुरूफ इल्लत, वही तीन है, अलिफ वाव या हुरूफ इल्लत, ये अलिफ वाव या जब पढ़े नहीं जाएंगे तो उनको इल्लत कहा जाएगा, बस ये कभी भी आएंगे तो जबर देर पेश इन पे नहीं होगा और ये नहीं पढ़े जाएंगे, जैसे साइलेंट की बात हुई थी नॉलेज और साइकोलॉजी फिल अर्दी में, जैसे या और अलीफ है, ठीक है, मिसालें दे रहा हूँ, कुरान में आपको मिलेगा, देखो ये सब, ये दो स्टेशन पर ट्रेन नहीं रुकेगी, ये दो स्टेशन पर ट्रेन नहीं रुकेगी, सीधे ये माहिम से माटुंगा दादर नहीं रुकते हुए परेल पर रुकेगी, यानी ये दो जो या और अलीफ है ये पढ़े नहीं जाएंगे, हाँ मिसाल ऐसी दो जो प्रैक्टिकल हो नहीं जिल मआरिज, इसमें या और अलीफ लिखे तो जाएंगे लेकिन पढ़े नहीं जाएंगे, ये कुरान का एजाज है कि ये पढ़ा नहीं जा रहा फिर भी आज तक निकाला नहीं गया, ये कुरान का एजाज है, और इसकी जरूरत नहीं, इसको निकाल दो, लेकिन किसी में हिम्मत नहीं है, एक और आगे है, देखो इसमें इसमें क्या क्या है, देखो दुल फज़लिल अज़ीमी, दुल फज़लिल अज़ीमी, क्या क्या नहीं पढ़ा जा रहा है इसमें, वा अलिफ और बस यहां पर भी अलिफ, ठीक है, लाम जा, लाम लाम से लील हो रहा है ना, दुल फज़लिल अज़ीमी, ठीक है, या वाव अलिफ इसमें नहीं पढ़ा गया, इसमें या अलिफ नहीं पढ़ा गया, अच्छा तीनों आ गए कि नहीं, हुरूफ़े अल्लत तीनों आ गए, यहाँ पे या अलिफ नहीं पढ़ा गया, यहाँ पर वाव अलिफ नहीं पढ़ा, अलिफ वाव नहीं पढ़ा गया, ठीक है, और भी है बहुत सारे ऐसे मिसाल, जिल जलाली में भी ऐसे ही है, जुल जलाली है ना, वालिक्राम में भी है, वलीकराम में है कि नहीं, वलीकराम में है नहीं है, सब पढ़ा जा रहा है वलीकराम में, जुल जलाल वाव अलिफ, तो ऐसे जहां भी हुरूफ आएंगे उनको इल्लत कहा जाएगा और वो पढ़े नहीं जाएंगे, साइलेंट होंगे, उसका जो हरकत है उसको साकिन हर्फ से मिला दिया जाएगा, बताओ एक बार और, जैसे जिल मारिज है ये हरकत वाला हर्फ इधर है और साकिन इधर है, तो डायरेक्ट क्या समझ में आया, इनको नहीं पढ़ते हुए इसको इससे मिला देना है ना, जाल का जो जेर है उसको लाम साकिन से मिला देना, जिल महारिज,
ऑटोमेटिकली, क्योंकि इसके ऊपर कुछ भी नहीं है। जी बहुत आते अल्लाहुम्मा बगैर जबर के, उसको जबर अपने आप पढ़ा जाएगा, उस पर अपने आप पढ़ा जाएगा, अगर नहीं लिखा तो भी पढ़ा जाएगा उसमें। और दूसरे ऐसे मतलब अल्लाह का नाम आएगा तो फिर वो लिल्ला हो जाएगा, वो अल्लाह नहीं लिखा है, अगर उस पर अलिफ पे जबर नहीं है तो फिर वो लिल्ला भी हो सकता है, अगर आयत के बीच में है तो, स्टार्ट में आएगा तो वो अल्लाहुम्मा और अल्लाह ही रहेगा, बीच में आएगा तो फिर वो नहीं, उसको तो लेना ही पड़ेगा, आपको पढ़ना ही पड़ेगा उसको मुतहरिक। ठीक है, आएगी मिसालें आगे बहुत आएगी इंशाल्लाह, अल्लाह का नाम जब आएगा उसमें भी मिसालें काफ़ी आएगी। और कोई बात भाई, अभी तक सब समझ में आ रहा है, कुछ ऊपर से तो नहीं जा रहा है? चलिए अब लीन की तरफ चलते हैं, हुरूफ लीन। हुरूफ लीन दो हैं, मध्य असली कितने हैं? तीन। और हुरूफ इल्लत? तीन। हुरूफ इल्लत भी तीन है, मध्य असली भी तीन है। हुरूफ इल्लत और मध्य असली का फर्क मालूम है? मध्य असली के साथ हरकत का मामला है और हुरूफ इल्लत पर कोई हरकत नहीं होती है। मध्य असली पढ़े जाते हैं, मध्य असली ही असल है, आगे जितने भी मद आएंगे उसकी असल जो है वो अलिफ वाव या ही है, जितने भी मद आगे आएंगे सबकी असल अलिफ वाव या है, इसलिए इसको मध्य असली कहा जाता है। और बहुत सारे मद आएंगे आगे जिनको जहाँ पर खींचना रहता है कुरान में, लेकिन हुरूफ इल्लत जो है उन पर कोई हरकत नहीं होती है, उनको पढ़ा नहीं जाता है। अब ये वही दो हुरूफ आ रहे हैं वाव और या, ये दो हुरूफ वाव और या, इनको हुरूफ लीन कहते हैं। और याद रखिए इनके पहले हमेशा जबर आता है, फतहा आता है। हुरूफ लीन की क्या पहचान? दोनों से पहले जबर का निशान। चलो को हम ऐसे पढ़ाते थे, बच्चे लोग बोलते थे भूखा नंगा हिंदुस्तान, कुछ बच्चे जो ज्यादा देड़ होते हैं ना ज्यादा समझदार, तो हुरूफ लीन की क्या पहचान? हाँ, दोनों से पहले वाव या से पहले जबर का निशान, यह इसकी निशानी है। मध्य असली और हुरूफ लीन में फर्क करने की सबसे बड़ी चीज यही है, मध्य असली में वाव से पहले या से पहले जेर, लेकिन हुरूफ लीन में वाव से पहले या से पहले, बस यही फर्क है दोनों में, और आवाज का फर्क। तो जब भी या से पहले जबर आए, वाव से पहले जबर आए, तो वो लीन होगा। जैसे ये हमने लिखा, देखिए ये आओ नहीं है, आओ है, हिंदुस्तानी लहजे के एतबार से आओ है आओ, और अरबी लहजे के एतबार से क्या है? ये आओ है। जैसे हम लोग बोलते गौर करो, गौर में जो गौ है वो नहीं है, ये समझे आप? या कहते हैं हम लोग शौक से खाओ, शौक में जो शव है वो नहीं है, ये शव होगा, यानी यहाँ पे शव होगा, और होगा कैसे? वो लखनऊ का जो वाव है लखनऊ, वैसे ये आऊ है। फॉर जस्ट एग्जाम्पल, हाँ, लखनऊ का जो वाव है आखिर में वैसे ये आऊ होगा, आऊ बऊ, आप पढ़ते जाइए उसको आगे, ठीक है। इसी तरह या में आए नहीं होगा, हाँ, जैसे गैर खैर बोलते हैं वैसे नहीं होगा, बल्कि बम्बई में जो है बम्बई ई आई बम्बई आई, वैसे आई आएगा इसके, समझ में आया? खैर गैर हम लोग बोलते हैं वैसा आए नहीं होगा ये, बल्कि ये आई होगा आई, ठीक है। मिसालें देख लीजिए, ज़्यादा मुश्किल चीज़ नहीं है ये, इसमें दोनों वाला एक साथ बता रहा हूँ। हाँ, नून कहाँ दिख रहा भाई? गलत लिखा हो तो बताओ। हाँ, जबर
پڑھو اس کو، یہ کہ کیا لکھا ہے. سلام کی ہو کیا بابا؟ سلام کی ہو؟ اچھا سنا نا، چلو پڑھو بھائی، اب ہم تھک گیا، پڑھو پڑھو. حسن یعنی پڑھو آگے، کاملینی، قوسینی، یومینی، عینینی، زوجینی، موعودی، مولودی. کیا سمجھ میں آ رہا ہے؟ لین ہے برابر جگہ پہ ہے نا. حسن یعنی میں یا یا زبر یعی، یا کے پہلے زبر آیا تو لین. کاملینی میں لام لام یا زبر لئی، یا کے پہلے زبر آیا تو لین. قاف واو زبر قو، سین یا زبر سئی، قو سئی نندنی، قو سئی نی. واو سے پہلے زبر آیا تو لین، یا سے پہلے زبر آیا سئی میں تو لین. یو مہینی میں واو سے پہلے زبر آیا لین، یو مہینی میں، مہینی میں یا سے پہلے زبر آیا. آئی نہ یئی، آئی نئی نی. کتنے لین ہے؟ ایک کے دو، ادھر دیکھو. آئی نئی نی میں کتنے لین ہیں؟ دو. کیوں ہیں؟ آپ سے سوال ہے. ایک یا سے پہلے زبر ہے، دوسرے یا کے پہلے اس سے بھی زبر ہے. چلو دو لین ہے ادھر، ٹھیک ہے. زوجینی، واولین اور یالین. موعودی، دو واو. دیکھا ہے نا، میں معلوم تھا دو واو بولیں گے. ابھی واو جدھر بھی دکھے وہ لین نہیں ہوگا، حرکت دیکھنا پڑے گی. پہلا واو لین ہے، دوسرا واو مد اصلی ہے، موعودی. اسی طرح مولودی میں بھی ویسا ہی ہے، پہلا واو لین ہے، دوسرا واو مد اصلی. ٹھیک ہے، کوئی بھی واو دیکھ کے لین نہیں بولنے کا، اور کوئی بھی یا دیکھ کے لین نہیں بولنے کا، پہلے حرکت کو دیکھنے کا، اس کے حرکت آگے حرکت کیا ہے. اوکے، بہت ساری مثالیں ملی جلی بھی رہتی ہیں، بڑی بڑی، اس میں سب آسانی سے معلوم پڑ جاتا ہے. چلیے بس کریں، کیا اور پڑھنا ہے؟ دل بھرا کہ نہیں؟ میرا تو نہیں بھرا، میرا تو طبیعت ہو رہا ہے اس کو پورا پڑھا کے جاؤں آپ کو. اچھا نہیں نہیں، اب زور بات نہیں، ان شاء اللہ آگے مجھے اور بھی کہیں نکلنا ہے. میں اگلے سنڈے میں ہوں نہیں، اگلے سنڈے میں، ہاں اگلے سے اگلا ان شاء اللہ. زور بات